गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, एम आई ऑडिबल टू ऑल? ओके ओके, वी विल वेट फॉर फर्दर 3-4 मिनट्स टू जॉइन ऑल द स्टूडेंट्स. ओनली 4 मेंबर्स आर प्रेजेंट राइट नाउ, सो वी विल वेट फॉर रिमेनिंग स्टूडेंट्स. Okay, now we will start. First of all, tell me how many of you have Autodesk Inventor on your PC? कितने लोगों के पास Autodesk Inventor है available? Comment भी कर सकते हो, कोई problem नहीं. Chat में, chat box में आप comment डाल दो. Is it available with you? Autodesk Inventor. सर ऑटोकैड है मेरे पास. ऑटोकैड नहीं, ऑटोडेस्क इन्वेंटर आई एम टॉकिंग अबाउट. हाउ मेनी ऑफ यू हैव ऑटोडेस्क इन्वेंटर विथ यू? So how you are going to do practice? SolidWorks भी चल जाए, कोई problem नहीं. But थोड़ा interface अलग है, थोड़ा दोनों का. Okay? तो उसके accordingly तुम्हें manage करना पड़ेगा. Okay, download हुआ है, installation बाकी है. Installation करना चाहिए था. Because from today onwards I am going to start. Because you know this is September, okay? So only 1 month is remaining.
till October, right? We have to finish all the drawings. देखो जिनके पास अवेलेबल नहीं है उनको लास्ट में प्रॉब्लम इस वजह से हो सकता है कि प्रैक्टिस नहीं होगा आपका, तो ट्राई करो जिनके पास अवेलेबल है वो डाउनलोड करना है, उसे इंस्टॉल करो एंड आफ्टर दैट प्रैक्टिस ऑन दिस सॉफ्टवेयर. जितना प्रैक्टिस करोगे उतना फाइनल एग्जाम के लिए अच्छा रहेगा. ठीक है, तो आज मैं क्या करूंगा, व्हाट आई विल डू, आई विल एक्सप्लेन यू हाउ टू ड्रॉ डिटेल्स. ओके, और वो आपको अगर इफ सॉफ्टवेयर इज अवेलेबल विथ यू, यू कैन फॉलो द स्टेप्स, अदरवाइज यू कैन राइट नोट डाउन ऑल द स्टेप्स. एक नोटबुक और पेन लेके बैठिए और जैसे जैसे मैं वन बाय वन कर रहा हूँ उसके अकॉर्डिंगली क्या करना है आपको, यू हैव टू राइट ऑल दिस थिंग्स. और राइटिंग में लिखना है प्रॉपरली ऑल द स्टेप्स और वो स्टेप्स को फॉलो करके जैसे आपके पास अवेलेबल हो जाएगा और सॉफ्टवेयर, उसके बाद आप क्या करोगे, यू विल प्रैक्टिस ऑन इट. क्लियर है? चलो ओके, आई एम शेयरिंग अ स्क्रीन. Is it visible to all? Yes, sir. Okay. So we are going to start with the first step bearing. Okay. Now, as I have to draw all these parts and I have to explain it to you, and again you have to write all these steps. So, 2 hours mein complete karna possible nahi hai. It is not possible to complete within 2 hours. A complete details with assembly. So we will try maximum number of parts, okay, convert it into from 2D to 3D, and then we will save it, and in the next lecture we will draw the remaining parts, and in third lecture we will try to assemble all these parts. So is tarah se ek bhi agar complete assembly ho jata hai, you will get the idea which steps you are going to follow and how detail to assembly can be drawn. कंसिडर करो, इज इट विजिबल आपकी स्क्रीन पे जो मैंने फर्स्ट स्टेप बेयरिंग का डायग्राम दिया है वो दिख रहा है? इज इट विजिबल टू यू? दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? यस. ओके ओके ओके. नाउ सी फिगर 8.5 शोज द डिटेल्स ऑफ फर्स्ट स्टेप बेयरिंग. ओके, इफ यू रेफर डिफरेंट डिफरेंट बुक्स यू विल गेट अ डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस, इट डिपेंड्स. ओके, now mark distribution is given sectional front view 12 marks, top view 8 marks, and show assembly fields 4 marks. So total weightage, see, 12 plus 8, that is 20 marks. And as per your syllabus you have to draw one view, usme se 15 marks jo bhi aap draw karoge you will get 15 marks, total 15 marks. This is not a correct mark distribution. The total weight for this diagram will be 15 marks. Okay, now how many parts are there? First you have to see part number one is flange, or you can say it is a body part. Second one is a bush, the material is gun metal. Third is shaft, fourth one is again disc, and fifth one is pin. So what you have to do, you have to draw all these parts one by one. Pile up part number one, part number two, part number three, part number four, part number five. Okay, so before going for the actual drawing, just see the diagram carefully. यहाँ पे देख सकते हो, what is the maximum length? Maximum length is 200. यहाँ से 200 है. What is the maximum height? That is 30. Width is 30. Okay, so 200 by 30 rectangular. Sorry, 130. Yeah? 200 by 130. After that, you can see the height. Height is how much? 15 plus 40 plus 15. How much height? This total is 30 plus 70, 70 plus 18, that is 88. So total height is 88, again length is 200. Okay, see the inner diameter, this is 68, which is mentioned over here. Here 94 diameter, and here 71 diameter. And here recess is shown over here, one part is there, that is called as a recess.
this is given as 8. Okay, so how you're now from the diagram, you can after reading the diagram, you can say this is a rectangular rib which is present over here. Sorry, this is a rectangular plate which is present over here. यहाँ पे जो rectangular portion दिख रहा है, क्योंकि width is given as 18. यहाँ पे आप देख सकते हो, width is 18. See, this is the width and 18 is given. यहाँ पे मैं draw करके बता देता हूँ. See, ये जो width है, that is 18, which is shown over here. ये rectangle के लिए. और बीच में बीच का जो portion है, यहाँ पे आप जो hatching दिख रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक का, this portion we have to draw and we have to rotate about the axis. So that I will get the circular cylindrical portion from this diagram. Okay, तो ये portion मुझे पहले क्या करना है, draw करना है. You can see यहाँ पे देख सकते हो इसका length है 20. This center से यहाँ तक का distance 30 दिया है. This distance is given as 28. Okay, so और इसका radius जो दिया है 15 दिया हुआ है. So from all these dimensions given, you have to draw a 2D view and 2D को बाद में क्या करना है, you have to convert it into 3D. Okay, so we will see one by one. जैसे आप Autodesk Inventor start करते हो, in that first of all ऐसा screen आपको दिखाई देगा. यहाँ पे options है, there are so many options: part, drawing, assembly and presentation. मेरा आवाज clear आ रहा है ना सबको? Yes sir. Okay, so here you can see part, drawing, assembly and presentation. So if you click on a part, what will happen? You will be able to draw the diagram, but the dimensions by default are in inches. Inches में रहते हैं जो भी dimensions हैं. So what you have to do? You have to draw a diagram. जो आपको पता है, in engineering drawing we are giving the dimensions in mm. All the dimensions are in mm. So what you have to do? You have to go to the new. यहाँ पे new करके option है. Click on that new. जैसे आप क्लिक करोगे न्यू के ऊपर, स्क्रीन आ जाएगा. इन दैट देयर आर थ्री ऑप्शन: इंग्लिश, मैट्रिक एंड मोल्ड डिजाइन. इन दैट यू हैव टू गो टू मैट्रिक. आप लिख के लो हा, जो भी मैं बता रहा हूँ. फर्स्ट ऑफ ऑल क्लिक ऑन न्यू, उसके बाद मैट्रिक पे क्लिक करना है. एंड आफ्टर दैट यू कैन सी स्टैंडर्ड एमएम. यहाँ पे दिख रहे लास्ट ऑप्शन इन पार्ट स्टैंडर्ड एमएम इज देयर. यहाँ पे असेंबली है एंड हियर ड्रॉइंग इज देयर. सो डोंट गो फॉर दिस ऑप्शंस. ये जब हम पार्ट कंप्लीट करेंगे, आफ्टर दैट वी विल गो फॉर द फर्दर ऑप्शन. यहाँ पे स्टैंडर्ड एमएम डॉट आईपीटी व्हिच इज मेंशनड ओवर हियर, यहाँ इसको क्लिक करना है. एंड देन यू हैव टू क्लिक ऑन द क्रिएट. यहाँ पे क्रिएट कर दिया. जैसे क्रिएट पे क्लिक करोगे, एक विंडो ओपन हो जाएगा. इस तरह से. ओके, नाउ सी, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू ड्रॉ 2D स्केच एंड देन यू हैव टू कन्वर्ट इट इनटू 3D. बट जो भी इनिशियल स्क्रीन रहेगा, दैट इज अ 3-डाइमेंशनल स्क्रीन. तो आप यहां से आप ऑब्जर्व कर सकते हो. जैसे आप ओरिजिन दिख रहे हैं यहाँ पे ऑप्शन, सो ओरिजिन दिख रहा है लेफ्ट साइड पे. कर्सर के ऊपर ध्यान दो, ओरिजिन यहाँ पे. सो जैसे आप प्लस साइन के ऊपर क्लिक करोगे, आपको यहाँ पे एक्स वाई जेड प्लेन एंड देखो, जैसे वाई जेड प्लेन पे कौन मैं क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पे आप सेंटर में देखो एक वर्टिकल लाइन दिखाई दे रहा है. इज इट विजिबल टू ऑल ब्लू कलर में? यस स्टूडेंट्स. यस सर. ओके, इन द सेंटर वन वर्टिकल लाइन इज देयर. दैट इज नॉट अ लाइन, दिस इज अ कंप्लीट प्लेन. ओके, कंसिडर करो एक पेपर है. पेपर को आपने सीधा रखा हुआ है. ओके, तो उसका फ्रंट व्यू क्या आएगा? पेपर का फ्रंट व्यू बताओ मुझे. एक कागज का टुकड़ा है आपका, कागज एक नोटबुक का पेज है. व्हाट विल बी द फ्रंट व्यू? फ्रंट व्यू क्या आएगा? अ रेक्टेंगुलर शेप विल बी देयर. व्हाट विल बी द साइड व्यू? साइड व्यू विल बी अ स्ट्रेट लाइन, राइट है? तो ये साइड व्यू है वाई जेड प्लेन का, ध्यान में रखना है. ओके, देन एग्जिट प्लेन, अगेन दिस इज अ साइड व्यू. हॉरिजॉन्टल जो प्लेन है उसका साइड व्यू है. एंड इफ यू क्लिक ऑन एक्स वाई प्लेन, यहाँ पे देख सकते हो लेफ्ट साइड पे एक्स वाई प्लेन पे, तो ये कंप्लीट प्लेन आपको दिखाई देगा. सो दिस इज अ 3-डाइमेंशनल. ओके, अगर आपको एक्स एक्सिस देखना है, सो क्लिक ऑन द एक्स एक्सिस, आपको हॉरिजॉन्टल एक्स एक्सिस दिखाई देगा. दिस इज द वाई एक्सिस एंड दिस इज व्हाट, जेड एक्सिस. तो अगर आपको ये विजिबल करना है ना, तो यू कैन क्लिक ऑन दैट. कंसिडर करो मुझे ये विजिबल रखना है, तो राइट क्लिक करना है. क्लिक करने के बाद, आफ्टर क्लिकिंग ऑन दैट, राइट क्लिक एंड देन टर्न ऑन विजिबिलिटी, तो ये ऑटोमेटिकली विजिबल हो जाएगा. रखना है तो रख सकते हो, नहीं रखना है तो मत रखो. ये मैं रिमूव कर देता. क्लिक करना है, राइट क्लिक एंड देन विजिबिलिटी,
ऑफ करना है. ओके नाउ सी देर आर सो मेनी ऑप्शंस, एक्सट्रूड, रिवॉल्व, स्वीप, लॉफ्ट, कॉइल, रिब, डिराइव, एम्बॉस, सो मेनी ऑप्शंस आर देर. आउट ऑफ दिस ऑप्शन ओनली फ्यू ऑप्शंस आर रिक्वायर्ड टू कंप्लीट द डिटेल्स एंड असेंबली. ओके नाउ हाउ टू स्टार्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल सी देर आर ऑप्शन स्केच, annotate, inspect, tools, how to use all this, I will explain you. Okay, first of all 3D model mein aapko jana hai, and in that see 2D sketch option is there, yahan pe aap dekh sakte ho plus sign hai yahan pe 2D sketch. Okay, so click on that 2D sketch. Jaise hi aap click karoge na, aapko dikh raha hai all three planes are visible now, थ्री डायमेंशनल. यहाँ पे देखो, अगर मैं यहाँ पे YZ प्लेन के ऊपर देखता हूँ तो एक ग्रीन पोर्शन दिखाई दे रहा है आपको. ओके एक मिनट, क्रिएट करना है. जैसे मैं स्टार्ट 2D स्केच के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यू कैन सी देर आर थ्री प्लेन्स. वन ये YZ प्लेन है, दिस इज XY प्लेन, आप लेफ्ट साइड पे देख सकते हो. जैसे मैं इसके ऊपर कर्सर लेके जाता हूँ वहां पे ऑटोमेटिकली लेफ्ट साइड पे देख सकते हो XZ प्लेन के ऊपर ऑटोमेटिकली एक रेक्टेंगुलर बॉक्स आ गया. सो यू कैन सिलेक्ट एनी वन ऑफ दिस प्लेन, जिस प्लेन के ऊपर आपको ड्रॉइंग स्टार्ट करनी है वहां से स्टार्ट कर सकते हो. ओके सो वी विल स्टार्ट विद अवर ऑब्जेक्ट. देखो फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल क्लिक ऑन दिस प्लेन. जैसे मैं प्लेन के ऊपर क्लिक करूंगा डायमेंशनल स्केच विल ओपन, और जैसे मैं क्लिक करूंगा ऑटोमेटिकली देखो 3D मॉडल से शिफ्ट हो गया स्केच के ऊपर. यहाँ पे लेफ्ट साइड पे टॉप पे देखो, यहाँ पे 3D मॉडल में मैंने 2D स्केच पे क्लिक किया था, ऑटोमेटिकली स्केच के ऊपर शिफ्ट हो गया ऑटोमेटिकली. ओके सो देर आर सो मेनी ऑप्शन प्रेजेंट ओवर हियर. यहाँ पे देख सकते हो जैसे ऑटोकैड में था लाइन था, सर्कल, आर्क, रेक्टेंगल, फिलेट कैसे करना है, टेक्स्ट कैसे, देन कॉपी, मूव, ट्रिम, स्केल, स्ट्रेच, ऑल द ऑप्शंस आर प्रेजेंट हियर. शुड आई एक्सप्लेन ऑल दी ऑप्शंस और ऑल आर यू आर फैमिलियर विद दिस बिकॉज यू हैव ऑलरेडी स्टडीड ऑटोकैड सॉफ्टवेयर इन लास्ट ईयर. सर स्ट्रेच ऑप्शन बताना. क्या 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 स्ट्रेच ऑप्शन? स्ट्रेच वाला ऑप्शन कौन सा स्ट्रेच है ना? हाँ स्ट्रेच वगैरह ना, लेकिन आर यू अवेयर अबाउट अवेयर ऑफ ऑल दिस कमांड्स, लाइन, सर्कल, आर्क, रेक्टेंगल, फिलेट, मूव, कॉपी? सर वी नो अबाउट द क्रिएट ऑप्शन सर. क्रिएट ऑप्शंस पता है क्या है, वो लाइन सर्कल वो सब? वो सब पता है? हाँ वो पता है. पाओगे? सॉरी सर क्या? विल यू एबल टू ड्रॉ टू डायमेंशनल? यस यस. यू बाय यूजिंग ऑल दिस कमांड्स और शुड आई एक्सप्लेन ऑल दिस कमांड्स? सी हर एक कमांड जानने की जरूरत नहीं है यहाँ पे, कुछ ओनली फ्यू कमांड्स आर नेसेसरी फॉर ड्रॉइंग. Do you know move, copy, rotate, trim, extend, scale, mirror? ये भी अगर अगर या offset. Okay ठीक है, consider कर लाइन. If I want to draw a line, okay? तो आपको पता है lines आप कैसे भी draw कर सकते हो. 1, 2, 3, 4 ये चार points मेरे. उसमें क्या था, in AutoCAD we have to give the dimensions initially. जैसे हम कोई भी point select करते थे, after that I have to give the dimensions and then enter so that line automatically बन जाती है. यहाँ पे dimensions क्या करने की जरूरत नहीं है, you there is no necessary to give the dimensions on at the early stage. After completion of diagram also you can give the dimensions. For example, if you want to change the dimension of this line, okay, what is the length? Consider करिए 27 चाहिए आपको, तो उसके अकॉर्डिंगली यू कैन चेंज डायमेंशंस. डिलीट कर दो. डिलीट के लिए ऑप्शन सिंपल है, लाइन को क्लिक करना है एंड क्लिक ऑन द डिलीट, और क्लिक ऑन द लाइन एंड देन ट्रिम. ट्रिम करना है एंड क्लिक ऑन द लाइन, सो ऑटोमेटिकली वो ट्रिम हो जाएगा. आफ्टर दैट अंडू करना है तो कंट्रोल जेड, यू नो दैट. ओके
सो कंसिडर करो ये डायग्राम मैंने ड्रॉ किया हुआ। यस नाउ इफ आई वांट टू गिव द डायमेंशंस, तो देखो डायमेंशंस आप बाद में भी दे सकते हो उसको। कंसीडर करो द डायमेंशन इज 30, लेंथ इज 30 एंड आई वांट हाइट एज 20। तो यहाँ पे मैंने डायमेंशंस दे दिया। नाउ यू कैन सी as you have mentioned the dimension is 20 and 30, see there is gap between these two, okay? So यहाँ पे आप दो ऑप्शन है, either you can give the dimensions, dimensions तो कितना देना पड़ेगा यहाँ पे 30, okay? तो automatically यहाँ तक आ गया। now you can give the dimension for this length, or there is another option, another way is that you can use the extend command। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे एक्सटेंड करके ऑप्शन है, यू कैन क्लिक ऑन दैट एक्सटेंड एंड जस्ट क्लिक ऑन द लाइन। जैसे लाइन के ऊपर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली वो वहां पे क्या होगा, एक्सटेंड हो जाएगा। ओके नाउ देयर इज अनदर पॉइंट दैट यू हैव टू रिमेंबर। सी आपको ये जो डायग्राम है, कंसीडर इफ यू वांट टू ड्रॉ द रेक्टेंगल, दिस शुड बी सिमेट्रिक। ज्यादातर सिमेट्रिकली ड्रॉ करने की कोशिश करो। इज इट सिमेट्रिक अबाउट दिस टू प्लेन? नो। तो आपको यहाँ पे एक रेफरेंस पॉइंट चाहिए जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, यू कैन ड्रॉ सिमेट्रिक। ओके तो कंसिडर करो यहाँ पे अगर मुझे पॉइंट स्पेसिफाई करना है, आई कैन स्पेसिफाई पॉइंट हियर। ओके नाउ डायमेंशंस फ्रॉम हियर टू हियर, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू स्पेसिफाई द डिस्टेंस। कंसिडर करो ये मुझे 15 चाहिए। तो देखो यहाँ पे देखो क्या पहुंचे, यहाँ पे क्या हो रहा है, जो पॉइंट मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया था वो पॉइंट शिफ्ट हो रहा है, बट आई वॉन्ट अ कम्प्लीट ज्योमेट्री टू बी शिफ्टेड एट द सेंटर। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इनिशियली जैसे आप डायग्राम स्टार्ट करते हो, देखो यहाँ पे आई विल क्लोज दिस न्यू, करना है स्टैंडर्ड एमएम एंड क्रिएट। ओके सो जैसे आप स्टार्ट ड्रॉइंग करोगे, you will select the horizontal surface, okay, this is the center point, okay, ये center point कभी भी change नहीं होता है, okay, कोई भी आप diagram draw कर लो, ये center point कभी भी change नहीं होगा, ध्यान में रखना। तो with respect to that center point, you have to locate all these points, या फिर आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पे select करते वक्त select करना है कि two point center, so click on that two point center, ये center point select करो, और उसके अबाउट क्या करना है आपको, rectangle draw करना है। समझ में आ रहा है? सो नाउ यू कैन गिव द डायमेंशंस। इसके लिए यहाँ पे कंसिडर करो, ये मुझे 50 चाहिए एंड आई वांट दिस लेंथ एज 30। तो 50 बाय 30 का एक ये बन गया। ओके नाउ कंसिडर इफ आई ड्रॉ अ लाइन हियर, साइड में एक लाइन मैंने ड्रॉ किया। नाउ सी डायमेंशंस, अभी देखो ये सेंटर पॉइंट और ये पॉइंट, ये दोनों के बीच का मुझे डिस्टेंस चाहिए। तो डिस्टेंस कितना चाहिए मुझे, आई वांट दिस डिस्टेंस एज 50। तो अभी आप देख सकते हो विद रिस्पेक्ट टू पॉइंट ऑल दैट जो भी आप ड्रॉ कर रहे हो इट गेट शिफ्टेड। लेकिन पहले में क्या हो रहा था, ये सेंटर पॉइंट शिफ्ट हो रहा था जो मैंने अलग से ड्रॉ किया था। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ये देखो ये इनिशियल जो आपने डायग्राम ड्रॉ किया रेक्टेंगल, दैट इज कंस्ट्रेंड अबाउट दिस सेंटर पॉइंट, इट विल नॉट मूव, क्योंकि ये इनिशियली आपने कंस्ट्रेंट किया हुआ है। कैसे कंस्ट्रेंट किया आपने, यू हैव ड्रॉन दिस 50 एंड 30 हॉरिजॉन्टल, इसको आपने डायमेंशन दे दिया, और ये जो इसका सेंटर और इसका सेंटर मैच कर दिया आपने इनिशियली। तो आप कितना भी कोशिश कर लो, ये एक मिनट ये मैं डिलीट कर देता हूँ। आप कितना भी कोशिश कर लो, जैसे कि मान लो अगर मैं यहाँ पे डायमेंशन दे देता हूँ, या फ्रॉम हियर टू हियर क्लिक किया मैंने दोनों तरफ, और दोनों के बीच का डिस्टेंस अगर मुझे स्पेसिफाई करना है, अगर ये डिस्टेंस में 30 करता हूं, तो देखो विद रिस्पेक्ट टू दिस, दिस इज मूविंग ना, ये लाइन मूव कर रहा है, ये रेक्टेंगल मूव कर रहा है क्या, नहीं कर रहा है। तो हमेशा ध्यान में रखना, जो भी आपको एक पर्टिकुलर पॉइंट फिक्स करना है उसको इनिशियली ड्रॉ करना है,
ओके एंड दैट शुड बी कंस्ट्रेंड अबाउट अ पर्टिकुलर पॉइंट. इसको पहले कंस्ट्रेंड करो, नहीं तो डायग्राम घूमता घूमता रहेगा. फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पर रेक्टेंगल ड्रॉ करता हूँ, ये रेक्टेंगल हो गया. ओके अभी देखो, अभी मुझे बात बताओ, इफ आई गिव द हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस डायमेंशन यहां से लेके यहां तक, अगर कुछ डिस्टेंस स्पेसिफाई करता हूँ, तो कौन सा पार्ट मूव करेगा? लाइन मूव करेगा कि ये रेक्टेंगल मूव करेगा? बताओ. रेक्टेंगल मूव करेगा. अगर मैं 15 देता हूँ तो यू कैन सी रेक्टेंगल मूव कर रहा है. समझ में आ रहा है? क्योंकि मैंने ऑलरेडी इस लाइन को इसके अबाउट कंस्ट्रेंट किया है, ये रेक्टेंगल के अबाउट. ये रेक्टेंगल को मैंने सेंटर के अबाउट कंस्ट्रेंट किया हुआ है ऑलरेडी, तो ये मूव नहीं कर. अभी देखो, अभी दूसरा मैं इसको चेंजेस करके बताता हूँ. इसको मैंने डिलीट कर दिया, यही लाइन का मैं ये कंस्ट्रेंट हटा देता हूँ. 30 का जो कंस्ट्रेंट है ना वो हटा देता हूँ. ओके ये 50 का कंस्ट्रेंट भी हटा देता हूँ. नाउ अभी देखो, डायमेंशंस ये सेंटर से लेके ये सेंटर तक का डिस्टेंस अगर मैंने स्पेसिफाई किया. फॉर एग्जांपल दिस डिस्टेंस इज ओके 70 है, तो 70 कर देते, 70 किया. ओके नाउ इफ आई गिव द डायमेंशंस, अभी देखो मैंने विद रिस्पेक्ट टू दिस सेंटर इसको कंस्टेंट किया है. Now with respect to this, sorry, dimension, इसका center और ये दोनों के बीच का डिस्टेंस, if I change the distance as 25, अभी क्या चेंज होगा? लाइन शिफ्ट हो लाइन राइट है, एंटर करता हो तो लाइन शिफ्ट हो रहा है. तो कभी कभी आप डायग्राम ड्रॉ करते हो ना, तो आपका ये डाउट रहता है, सर मैंने रेक्टेंगल मुझे सेंटर में करना है, लेकिन ये रेक्टेंगल कम्प्लीटली शिफ्ट हो रहा है, लाइन शिफ्ट नहीं हो रहा है, मुझे लाइन को शिफ्ट करना है. सो दिस इज विद रिस्पेक्ट टू द कंस्ट्रेंट्स, ध्यान में रखना है. तो इनिशियल जो भी आप डायग्राम ड्रॉ करते हो, जिसको फिक्स जगह पे रखना है, उसको कंस्ट्रेंट लेके रखना है. कंस्ट्रेंट किसके थ्रू? सेंटर, जो इसका सेंटर रहता है ना हमेशा फिक्स रहता है, उसके अबाउट मुझे कंस्ट्रेंट करना है हर एक डायग्राम को, ध्यान में रखना है. तो कंस्ट्रेंट क्या होता है, समझ में आया आपको? ओके नाउ डाउट है तो पूछ सकते हो, इन बिटवीन यू कैन आस्क. और टाइप मत करो, मुझे डायरेक्टली पूछो अनम्यूट करके, बिकॉज उसके लिए ओपन नहीं है, डाउट्स के लिए, कमेंट्स देखने के लिए. दैट्स व्हाई ये लाइन मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया. ओके ओके नाउ सी मूव. मूव कमांड आपको पता है, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ. सर्कल भी पता है आपको, सर्कल अगर आपको ड्रॉ करना है तो यू कैन सिलेक्ट सेंटर, सेंटर सिलेक्ट करके आप सर्कल ड्रॉ कर सकते हो. कोई भी सर्कल ड्रॉ करो, उसके बाद डायमेंशन दे दो उसको, क्लिक करना है तो आप डायमीटर चेंज कर सकते हो. अगर 20 करना है तो 20 कर दो. ओके तो ये सब चीजें पता है, रेक्टेंगल भी पता है, रेक्टेंगल के भी सारे ऑप्शन है. इंक्लाइंड रेक्टेंगल आपको 3 पॉइंट से ड्रॉ करना है, देन रेक्टेंगल कोई भी एक रेक्टेंगल स्लॉट अगर ड्रॉ करना है, पॉलीगॉन अगर ड्रॉ करना है, पॉलीगॉन अगर ड्रॉ करना है आपको सिलेक्ट करना है, कितना ये चाहिए आपको, 6 हेक्सागॉन ड्रॉ करना है, पेंटागॉन ड्रॉ करना है, उसके अकॉर्डिंगली आप लोग ड्रॉ कर सकते हो. उसके बाद डन कर करके यू कैन ड्रॉ दी पेंटागॉन. आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लो उसके ऊपर. उसके बाद ये मैं डिलीट कर देता हूँ, इसकी जरूरत नहीं है. ओके नाउ मूव, कंसिडर करो कोई ऑब्जेक्ट को आपको मूव करना है. कंसिडर दिस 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 एंड दिस, इस कंप्लीट ऑब्जेक्ट को आपको मूव करना है. तो आप क्या करोगे, इसको सिलेक्ट करोगे पहले. इधर एक ऑप्शन है कि ये ग्रीन पोर्शन के अंदर आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन मुझे ये सर्कल मूव नहीं करना था, इसके लिए मैंने क्या किया, ओनली आई हैव सिलेक्टेड दिस 4 sets. उसके बाद क्या करोगे आप लोग, यू विल यू कैन सी द ऑप्शन हियर, बेस पॉइंट दिख रहे हैं एरो यहाँ पे, इज इट विजिबल? सिलेक्ट में आप ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करोगे एंड दिस इज द बेस पॉइंट, क्लिक ऑन दिस. तो बेस पॉइंट कौन सा कंसिडर करो, मुझे यहाँ इसको यहाँ से शिफ्ट करना है. यस करोगे, कहाँ पे शिफ्ट करना है तो वहां पे लेके जाना है आपको. तो अगर मैंने उसको यहाँ पे लेके गया तो ये शिफ्ट हो गया. उसके बाद डन करोगे, दिस इज ओवर. ओके तो कंट्रोल जेड करोगे तो ऑटोमेटिकली फिर से अपनी जगह पे आ जाएगा. कॉपी कमांड भी सेम ही है, 1 2 3 4 जिसको इसको आपको, या फिर मुझे अगर ये सर्कल भी शिफ्ट करना है, कॉपी करना है इसका, तो क्या करोगे, फिर से बेस पॉइंट सिलेक्ट करो, कहाँ कहाँ पे कॉपी चाहिए, 1 2 3, तो वहां पे जाके आप प्लेस कर सकते हो लाइक दिस. रोटेट करना है तो किसको रोटेट करना है वो भी आप ये कर सकते हो, 1 2 3 4
एंटर करो, किसके अबाउट रोटेट करना है तुम। अगर मैंने ये पॉइंट सिलेक्ट किया तो ये इसके अबाउट रोटेट हो जाएगा, ये देखो इसके अबाउट रोटेट हो रहा है। ओके तो आपको यहाँ पे सिर्फ एंगल देना है। कंसिडर अगर मैंने एंगल 180 दिया, 180 डिग्री, तो 180 डिग्री रोटेट हो जाएगा। अगर मैंने वही एंगल 90 डिग्री दिया तो 90 डिग्री रोटेट हो जाएगा। अप्लाई करो, डन करो, तो 90 डिग्री ऑटोमेटिकली रोटेट हो गया। सो देर आर सो मेनी ऑप्शन, एक्सटेंड ट्रिम आप देख लो एक बार ट्रिम कैसे करना है। अगर कोई पर्टिकुलर पॉइंट अगर मुझे ट्रिम करना है तो आप डायरेक्टली यहाँ से ट्रिम सिलेक्ट करके कर सकते हो। ओके ऑफसेट भी पता है आपको, ऑफसेट अगर क्विक से लाइन को, ऑफसेट इंपॉर्टेंट है, कंसिडर करो इसको मुझे अगर ऑफसेट करना है पर्टिकुलर रेक्टेंगल को, तो सिर्फ आपको विड्थ मेंशन करना है यहाँ पे, तो वो ऑटोमेटिकली उतने डिस्टेंस पे ऑफसेट हो जाएगा। कंसिडर करो ऑफसेट करते वक्त सिर्फ पर्टिकुलर लाइन को अगर ऑफसेट करना है आपको, तो यहाँ पे आपको लूप सिलेक्ट, देखो मैंने क्या किया, इसको सिलेक्ट किया, स्किप कर देता हूँ मैं ऑफसेट, इसको सिलेक्ट किया। आप बोलोगे सर सिर्फ पर्टिकुलर लाइन को क्यों नहीं सिलेक्ट कर पा रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे राइट क्लिक करना है आपको, क्लिक ऑन द राइट, राइट क्लिक करो, उसके बाद यहाँ पे लूप सिलेक्ट है ना उसको ऑफ कर देना है, क्लिक करके क्लिक करना है, तो सिर्फ आप पर्टिकुलर लाइन को आप ऑफसेट कर सकते हैं। यू कैन सी एक एक ही लाइन सिलेक्ट हो रहा है, दूसरा लाइन सिलेक्ट करना है तो दूसरा लाइन सिलेक्ट कर सकते हो। ओके उसके बाद एंटर करना है, एंटर प्रेस करना है, एंड यू यू हैव टू स्पेसिफाई द डिस्टेंस। कंसीडर मुझे 20 पे ऑफसेट करना है, एंटर करो, तो लाइन ऑटोमेटिकली 20 पे ड्रॉ हो जाएगा वहां पे। सी द डिस्टेंस बिटवीन दिस टू इज 20, यू कैन सी यहाँ पे 20 डिस्टेंस है दोनों के बीच का। इज इट क्लियर टू यू कैसे करना है ऑफसेट में? देखो फिर से एक बार बता रहा हूँ, ऑफसेट, उसके बाद ये देखो अभी एक एक लाइन सिलेक्ट हो रहा है, एक एक लाइन कर रहा है, तो एक लाइन अगर मुझे कंप्लीट इसको सिलेक्ट करना है तो राइट क्लिक करो और यहाँ पे लूप सिलेक्ट में जाओ, तो लूप सिलेक्ट में क्या करोगे, कंप्लीट लूप सिलेक्ट हो जाएगा, कंप्लीट रेक्टेंगल सिलेक्ट हो जाएगा, और उसके बाद आपको डिस्टेंस स्पेसिफाई करके यू कैन गिव द डायमेंशन, राइट है। देन मिरर है यहाँ पे, मिरर ऑप्शन, तो मिरर ऑप्शन में क्या कर सकते हो आप लोग, यू कैन सिलेक्ट द ऑब्जेक्ट, किसका मिरर बनाना है आपको, तो मैं एक काम करता हूँ पहले इन सबको हटा देता हूँ यहाँ से। Now, if I want a mirror image of this, इसको एंटर करो। ओके अभी आपको क्या करना है, मिरर लाइन ड्रॉ करना है, तो कंसिडर करो ये मिरर लाइन है, आपको एक लाइन पहले ड्रॉ करना पड़ेगा जिसके अबाउट इसको आप मिरर बना सकते हो। लाइन मैंने सिलेक्ट किया, और डू वन थिंग, यू कैन ड्रॉ अ लाइन, फॉर एग्जाम्पल लाइन मैंने सिलेक्ट किया, देखो यहाँ पे लाइन सिलेक्ट करो, उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे हैं आपको सेंटर लाइन, फिनिश के बाजू में देखो यहाँ पे सेंटर लाइन करके ऑप्शन है, क्लिक ऑन दैट लाइन और यहाँ पे एक सेंटर लाइन बना के रखो, राइट है। उसके बाद क्या करना है, मिरर, किसका मिरर करना है आपको, इसका, राइट है। उसके बाद मिरर लाइन पे क्लिक करोगे, ये मिरर लाइन है, ओके उसके बाद अप्लाई करोगे और डन करोगे, तो ऑटोमेटिकली ये सेंटर लाइन के उस तरफ ऑटोमेटिकली उसका मिरर इमेज बन गया। इज इट क्लियर टू ऑल? उसके बाद ये हटा दे रहे, सेंटर लाइन क्लिक किया था ना, तो उसको रिमूव कर दो। तो इस तरह से दीज आर द बेसिक थिंग्स दैट यू हैव टू रिमेंबर। अभी देखो यहाँ पे स्केच वन आ रहा है, सो जो भी आप ड्रॉ कर रहे हो दैट इज अंडर स्केच वन, तो नंबर ऑफ स्केचेस आपको नहीं बनाने हैं, क्लियर कट मैं बता रहा हूँ। ओके उससे क्या होगा मैं आपको रिजल्ट मैं आपको बता देता हूँ, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, इसको पहले मैं रिमूव कर देता हूँ, नाउ वी विल मूव टुवर्ड्स द एक्चुअल ड्रॉइंग। यहाँ तक क्लियर है सबको? कुछ डाउट है? यस स्टूडेंट्स? नो सर। ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल क्लिक ऑन दी हॉरिजॉन्टल सरफेस। अभी हम एक्चुअल ड्राइंग स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ पे देखो स्केच वन दिख रहा है आपको, यस, तो स्केच वन। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल I will select here a rectangle. तो center से आप draw करो rectangle.
यू नो द डायमेंशंस जो मैंने आपको डायग्राम दिखाया था, टू डायमेंशनल. तो पहले रेक्टेंगुलर प्लेट ड्रॉ करते हैं, द लेंथ इज गिवन एज 200 बिकॉज़ स्क्रॉल बार से आप जूम इन जूम आउट कर सकते हो. लेंथ इज 200 एंड द हाइट इज गिवन एज 130 जो मैंने ड्रॉ किया. इज इट क्लियर? काफी सिंपल है. क्या किया मैंने, रेक्टेंगल सिलेक्ट किया यहाँ से सेंटर वाला, टू पॉइंट सेंटर वाला. उसके बाद what I have done, I have selected the center point and then I have drawn one rectangle having any dimensions. After that I have given the dimensions length as 200 and height as 130. After that you have to finish the sketch. क्या करना है आपको, स्केच को फिनिश करना है. फिनिश करने से पहले यू हैव टू कंफर्म दैट द ऑब्जेक्ट विच यू हैव ड्रॉन शुड बी क्लोज्ड, कंप्लीटली क्लोज्ड. तो आप चारों तरफ से देखोगे whether it is open from any side, no. Then you can finish this sketch. This is an important one. Finish sketch करना है. Finish sketch करने के बाद आपको दिख सकता है यहाँ पे. अभी देखो यहाँ पे YZ plane भी आपको दिखाई देगा. XZ देखो, आपने जो भी diagram draw किया है वो XZ plane के ऊपर draw किया है. समझ में आ रहा है? Now next is you have to convert it into three dimensional view. Three dimensional मतलब कि आपको plate में convert करना है. आपको प्लेट ड्रॉ करना है तो आपको एक्सट्रूड करना पड़ेगा. सो इफ यू वांट टू एक्सट्रूड, ओके, इट विल शो द डायमेंशन. यहाँ पे डायरेक्शन दिख रहा है आपको, डायरेक्शन ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे. नाउ सी, यहाँ पे देखो डिफॉल्ट रहता है वेदर अपवर्ड, ये जो प्लेन के ऊपर ड्रॉ किया आपको अपवर्ड एक्सट्रूड करना है या डाउनवर्ड एक्सट्रूड करना है और सिमेट्रिक. यहाँ पे थर्ड ऑप्शन है सिमेट्रिक. तो सिमेट्रिकली अगर आपको ऑफसेट करना है, सॉरी सिमेट्रिकली एक्सट्रूड करना है, that you have to decide. Is it clear? देखो ये जो ब्लैक कलर का लाइन दिख रहा है ना, दैट इज अ प्लेन. तो प्लेन के एक ही तरफ अगर आपको ड्रॉ करना है तो एक तरफ ही ड्रॉ कर सकते हो, आइदर अपवर्ड और डाउनवर्ड. यहाँ पे डाउनवर्ड फ्लिप करके, और ये जो है वो सिमेट्रिक. और असिमेट्रिक ड्रॉ करना है, फॉर एग्जाम्पल एक साइड पे अगर आपको 20 करना है, दूसरे साइड पे सॉरी इफ टोटल एज पर डायग्राम 18 इज अ हाइट, तो एक साइड पे अगर 8 करना है, दूसरे साइड पे 10 करना है, तो वो भी आप इससे मैनेज कर सकते हो. दिस इज द फोर्थ ऑप्शन. ओके, सो डायरेक्शन है तो मैं क्या करता हूँ, डायरेक्शन डाउनवर्ड ही दिखाता हूँ. उसके बाद में डिस्टेंस इज 18 एज पर द डायग्राम. उसके बाद ओके कर देने का. सो ये प्लेट बन गया. इज इट क्लियर प्लेट कैसे बनाया? किसी को डाउट है तो पूछ सकते हो. सर वो अपन अपवर्ड भी कर सकते हैं ना? अपवर्ड भी कर सकते हैं, डाउनवर्ड भी कर सकते हैं, इट डिपेंड्स ऑन यू. सिमेट्रिक भी कर सकते हो. अपवर्ड 5, अपवर्ड 9 आएगा, डाउनवर्ड 9 आएगा, लेकिन मैंने नीचे ही ड्रॉ किया सर. ओके, ये जो सेंटर में जो पार्ट है, सेंटर में कौन सा पार्ट है? अभी देखो ये स्केच 1 मेरा कंप्लीट हो गया, तो ये एक्सट्रूजन 1 में कन्वर्ट हो गया स्केच 1, क्योंकि मैंने एक्सट्रूड किया ना इसको. ओके, afterwards I have to select, I have to draw one rectangular rib and I have to revolve it. Because cylindrical portion है, तो cylindrical portion हमेशा ध्यान में रखना. cylindrical यहाँ पे मैं diagram दिखाना चाहूँगा आपको. हाँ ये देखो, ये जो portion दिख रहा है यहाँ पे, ये वाला portion मुझे draw करके मुझे क्या करना पड़ेगा, revolve करना पड़ेगा. Okay, so in sketch 2 I will try to draw this type of shape. ये shape में draw करने की कोशिश करता हूँ. चलो, फॉर दैट आई वॉन्ट अ सेंटर प्लेन हियर. क्योंकि मैंने आपको बताया जितना आप सिमेट्रिकली ड्रॉ करोगे आपको असेंबली में उसकी हेल्प होगी और इसमें भी काफी मदद होगी आपकी ड्रॉ करते वक्त भी. सो आई विल चेक विच प्लेन इज दिस, वाई जेड. ओके, सो वट आई विल डू, आई विल क्लिक ऑन दिस, राइट क्लिक करोगे और उसको विजिबिलिटी ऑन करोगे. मतलब मैं जो भी अभी ड्रॉ करूंगा ये प्लेन के ऊपर ड्रॉ करूंगा. वाई, ये डायग्राम कंप्लीट होने के बाद आपको पता चलेगा. ओके, अभी देखो मैं अभी जो भी ड्रॉ करूंगा इस लाइन के ऊपर ड्रॉ करूंगा. अगेन आई विल डू स्टार्ट 2D स्केच एंड आई विल सिलेक्ट दिस प्लेन. अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करता ना तो वो कॉर्नर पे ड्रॉ हो जाएगा जो भी मैं ड्रॉ कर रहा हूँ. तो उसको रिवॉल्व करूंगा तो डायग्राम के बाहर जाएगा, मुझे डायग्राम के बाहर नहीं ड्रॉ करना, एग्जैक्टली सेंटर पे ड्रॉ करना है. दैट्स व्हाई आई हैव सिलेक्टेड दिस. इज इट क्लियर? तो जैसे मैंने क्लिक किया 2D स्केच आ गया. नाउ Now I have to draw the diagram. अभी diagram कैसे draw करना है? अभी diagram draw करते वक्त एक roughly draw करना है आपको. देखो line select किया मैंने, ये
पॉइंट सिलेक्ट करो, कहीं भी है, एनी यू कैन स्टार्ट फ्रॉम एनी वेयर. एक वर्टिकल, वर्टिकल डिस्टेंस इज गिवन एज 15. 15 दिया है तो आप देख, मैं यहाँ पे कुछ डायग्राम ये नहीं लिखता हूँ, डिस्टेंस वगैरह मेंशन नहीं करता, डायरेक्टली आपके सामने ड्रॉ करता हूँ. सॉरी, लाइन अप्रोक्सीमेटली एक मैंने एक लेंथ बनाया वर्टिकल. उसके बाद अंदर की तरफ कितना एमएम है, दैट इज मेंशनड एज 3 mm, लेकिन मैं अप्रोक्सीमेटली मैं बनाता हूँ यहाँ पे. देन अगेन हाइट, हाइट मेंशनड इज 40. तो 40 या यहाँ पे भी मेजर नहीं करते बैठना. देखो 39 पे आ गया ना, मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया एग्जैक्ट 40 लेने के बाद में आप डायमेंशन को क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो. एंड देन अगेन यू ऑट टू टेक इट आउटसाइड ये लाइन पे, ये पॉइंट के ऊपर आपको लेना है. एंड देन वर्टिकल हाइट, हाइट इज ऑलमोस्ट आई थिंक 15 इज मेंशन, यू कैन गिव एनी. यहाँ पे मैं 16 पे क्लिक करता हूँ. उसके बाद यहाँ पे भी मैं डायरेक्टली ड्रॉ करूंगा, यहाँ पे कुछ करने की जरूरत नहीं है. अप्रोक्सीमेट और ये यहाँ से इसको क्लोज कर दूंगा, बिकॉज क्लोजिंग इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट, ध्यान में रखना. डायग्राम को क्लोज करना भी काफी इम्पोर्टेंट है. ये डायग्राम मैंने ड्रॉ कर दिया. After that, see what I have to do. I have to give the dimensions now. अभी देखो, one by one में dimensions दूंगा. This dimension is mentioned as 15. तो यहाँ पे मैंने 15 कर दिया. This dimension is given as 40. Yes, 40 कर दिया. And then this dimension is mentioned as again. This dimension is mentioned as 15. तो यहाँ पे 15 मैंने draw कर दिया. तो automatically changes हो गए उसमें. ओके, नाउ ये हाइट तो ऑटोमेटिकली उसके अकॉर्डिंगली आ जाएगा ना. आई हैव टू डिसाइड दिस लेंथ, ये लेंथ इतना है दैट आई हैव टू मेजर. तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सिंपल प्रोसीजर इज देयर. जैसे कि लाइन, अगेन आई विल अ सेंटर लाइन हियर, सेंटर लाइन सेलेक्ट करूंगा और वो एग्जैक्ट सेंटर से मैं ड्रॉ करूंगा. एक सेंटर लाइन मैंने बना दिया, बिकॉज रिवॉल्व करना है तो मुझे सेंटर लाइन बनानी जरूरत है. तो आई विल रिमूव दिस पार्ट, सेंटर लाइन मैंने ऑलरेडी बना चुका हूँ. नाउ आई विल स्पेसिफाई द डिस्टेंस. अभी देखो ये डिस्टेंस, ऑल डिस्टेंस आर मेंशन ऑलरेडी. जैसे कि फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल स्पेसिफाई द डिस्टेंस यहाँ से लेके यहाँ तक का. व्हाट इज दैट इज गिवन एज 94, डायमीटर इज गिवन एज 90. ऑटोमेटिकली वहां पे आ जाएगा 94 पे लाइन आ गया ऑटोमेटिकली. उसके बाद डायमेंशंस यहाँ से लेके यहाँ तक, ये डिस्टेंस मैं स्पेसिफाई करूंगा. दिस डिस्टेंस इज गिवन एज 68, तो ये 68 पे आ गया. एंड देन अगेन फ्रॉम हियर टू हियर, ये मुझे स्पेसिफाई करना है, दैट इज गिवन एज 71 हो गया. उसके बाद एंटर करो. तो ये जो शेप रिक्वायर्ड था, द रिक्वायर्ड शेप इज ऑलरेडी. तो इसके अकॉर्डिंगली आपको क्या करना है, यू हैव टू ड्रॉ दिस शेप. इज इट क्लियर टू ऑल, कैसे किया? Yes, students. Yes, sir. Okay. Now the next step is what? Finish sketch karna. As usual. So, jaise main finish sketch karunga, again, you have to click on revolve. Jaise revolve pe click karoge, automatically wo revolve ho jayega about the center line. Because I have already drawn the center line. So, because of that center line, it will revolve. ओके, तो यहाँ पे भी ऑप्शन है. दूसरे फ्लिप्ड, मतलब ये इस डायरेक्शन में मूव करना है तो, अगर इस डायरेक्शन में मूव करना है तो यू कैन चेंज द डायरेक्शन. सिमेट्रिकली अगर करना है तो यू कैन गो टू द सिमेट्री. अगर आप यहाँ पे 90 डिग्री दोगे तो 90 डिग्री रिवॉल्व होगा. अगर आप यहाँ पे 180 डिग्री दोगे तो 180 डिग्री रिवॉल्व होगा. अगर आप यहाँ पे 290 दोगे तो 290 डिग्री रिवॉल्व होगा. इफ यू आई वॉन्ट 360 डिग्री रिवॉल्यूशन, उसके बाद क्या करोगे आप, ओके करोगे. सो इस तरह से ये बन गया. Is it clear? ये पोर्शन कैसे बनाया? Yes or no? Yes, sir. Okay. After that, again, see there are holes which are present here. अगर आप डायग्राम देखते हो properly, यहाँ पे देख रहे हो ये स्लॉट्स दिख रहे हैं यहाँ पर, these are present over here. That slots you have to draw. तो स्लॉट्स ड्रॉ करने के लिए काफी सिंपल प्रोसीजर है. अगेन आई विल स्टार्ट स्केच और मैं ये प्लेन सिलेक्ट करूंगा क्योंकि ये प्लेन के ऊपर मुझे वो ड्रॉ करना है. Now, what I will do, I will select यहाँ पे slots का option है.
ये सेंटर टू सेंटर सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं, स्लॉट ओवरऑल सिलेक्ट करो, ओवरऑल स्लॉट। ओके कहीं भी आप क्लिक करोगे 1 2 और उसके बाद एक पर्टिकुलर कोई भी एक डायग्राम ड्रॉ कर लेना, तो इस तरह से ही बन गया। आफ्टर दैट यू टू गिव द डायमेंशंस, तो ये डायमेंशन स्पेसिफाई करो। नाउ दिस लेंथ एज पर द डायग्राम दिस लेंथ इज गिवन एज 5। ये जाने दो कहीं पे भी, कोई प्रॉब्लम नहीं उसका, उसको हम लेके आ सकते हैं। Then this is given as 15. Sorry, radius is given as 7.5. Now इसको मुझे shift करना है। Shift करने के लिए again I have to specify the dimensions। देखो, इसका center और ये line, ये दोनों के बीच का distance मुझे specify करना है। That distance is given as 30. तो 30 पे आगे, again dimension इसका center और ये, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस में स्पेसिफाई करना है। दैट डिस्टेंस इज गिवन एज 28, तो 28 तो ऑटोमेटिकली ये क्या हो गया, यहाँ पे ड्रा हो गया, जहां पे मुझे स्लॉट रखना था ऑटोमेटिकली वहां पे आ गया, कुछ किया गया अलग से कुछ नहीं। ओके नाउ अगेन आई वांट दिस ओवर हियर, हियर एंड हियर, सब जगह पे मुझे चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा, व्हाट इज द प्रोसीजर, मैंने क्या बताया था, क्या यूज कर सकते हैं हम लोग, यही स्लॉट मुझे यहाँ पे ड्रॉ करना है। आइदर यू कैन सिलेक्ट कॉपी, लेकिन कॉपी करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अगेन यू हैव टू फर्स्ट सेंटर लोकेट करके सेंटर के थ्रू आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो, लेकिन दूसरा इजीएस्ट ऑप्शन क्या है, मिरर। यस मिरर, सो मिरर करना है आपको, बट बिफोर दैट मिरर क्या करना है आपको, फर्स्ट ऑफ ऑल लाइन ड्रॉ करो, सिलेक्ट सेंटर लाइन, पहले यहाँ से एक सेंटर से एक लाइन ड्रॉ करके रखो, वर्टिकल लाइन। ओके सिमिलरली You can draw a horizontal line. इस तरह से horizontal line draw करके रखो, right? After that mirror, किसका mirror करना है? इसका, right? उसके बाद mirror line select करो, कौन सा line select करना है आपको? ये line. उसके बाद apply करो, done करो, right? Then again mirror, इसका और इसका mirror चाहिए मुझे. उसके, sorry, उसके बाद mirror line. And then select the horizontal line and then apply, done. बन गया mirror, right है कि नहीं? उसके बाद finish sketch. अभी देखो sketch number 3 में आ गया, उसके बाद क्या करोगे, finish sketch. Now इसके बाद क्या करना है बताओ मुझे, extrude. Yes, आप जब भी extrude करते हो ना, इट विल शो द डायरेक्शन अपवर्ड. देखो आइदर अपवर्ड, पहले मुझे सिलेक्ट करना पड़ेगा कौन से पार्ट को एक्सट्रूड करना है, तो पहले देखो ये पोर्शन और कौन सा पोर्शन है यहाँ पे, ये पोर्शन. नाउ यू कैन सी जैसे मैं एक्सट्रूड कर रहा हूं ना, तो एक्सट्रूड करने के बाद ये अपवर्ड जा रहा है, अपवर्ड करोगे तो ये एक्सट्रूड हो जाएगा, इलोंगेटेड हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है कट. ओके तो आप कट के ऊपर भी क्लिक कर सकते हो, और यू कैन चेंज द डायरेक्शन, फ्लिप करो उसको तो डाउनवर्ड जाएगा, डाउनवर्ड हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली कट के ऊपर आ जाएगा वो. ओके अपवर्ड करोगे तो वो सॉलिड पार्ट दिखाई देगा, डाउनवर्ड जाओगे तो कट करेगा. इज इट क्लियर? ओके अब ये थ्रू करना है कि कितना करना है वो भी आप यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हो. थ्रू ऑल मतलब थ्रू करोगे तो कंप्लीट आएगा, स्पेसिफिक डिस्टेंस तक करना है तो यहाँ से मेंशन कर सकते हो, टू द नेक्स्ट आप यहाँ से मेंशन कर सकते हो. सो बेटर है कि डिस्टेंस ही दे दो, 18 डिस्टेंस है अपना, तो ओके करो तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा यहाँ पे ये पोर्शन बन जाएगा. इज इट क्लियर टू ऑल? सर टू द नेक्स्ट मतलब क्या? टू द नेक्स्ट मतलब एक नेक्स्ट सरफेस आप सिलेक्ट करोगे, वो सरफेस तक वो क्या हो जाएगा, एक्सटेंड हो जाएगा नेक्स्ट सरफेस तक. तो इस तरह से क्या कर सकते हो आप लोग, यू कैन ड्रॉ दिस थ्री डायमेंशनल व्यू. उसके बाद नेक्स्ट है स्टार्ट टू डी स्केच, ये प्लेन मैंने सिलेक्ट किया. अभी देखो जैसे मैं इसमें जाता हूँ डायग्राम में, यहाँ पे आप देख रहे हो यहाँ पे संघ दिखाई दे रहा है, छोटा सा पोर्शन यहाँ पे देखो, ये पोर्शन संघ क्रिसिस. ओके तो उसका लेंथ है 3, तो मतलब ये लेंथ हो गया 3, ये हाइट है 10 है. ओके और कितना डेप्थ चाहिए,
8 mm का। सो 3 by 10 का मैं सॉरी रेक्टेंगल ड्रॉ करूंगा यहाँ पे। यहाँ पे एक रेक्टेंगल लो, 2 point रेक्टेंगल, कहीं पे भी आप ड्रॉ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया, उसका डायमेंशन दे दो, शुड बी 3। एंड ये मुझे 10 चाहिए। ओके नाउ देखो, ये 10 है और ये 3 है, लेकिन मुझे ये इस तरह से रेक्टेंगल को वहां पे रखना है सच दैट दिस 2 points, ये जो कॉर्नर पॉइंट है और ये कॉर्नर पॉइंट है, ये इसको टच हो जाए। दिस शुड टच दिस सर्कमफेरेंस। तो देखो यहाँ पे एक ऑप्शन है, यू कैन सी दिस ऑप्शन, कोइंसिडेंट कंस्ट्रेंट। यहाँ पे देखो डायमेंशन के बाजू में काफी सारे कंस्ट्रेंट्स अवेलेबल है, तो यहाँ पे क्या कर सकते हो आप, कोइंसिडेंट कंस्ट्रेंट है, क्लिक ऑन दैट कोइंसिडेंट कंस्ट्रेंट। पहला पॉइंट आप ये सिलेक्ट करो, कहाँ पे कर चाहिए इसके ऊपर रखना है। दूसरा पॉइंट आप ये सिलेक्ट करो, कंस्ट्रेंट करना है, वो भी इसी लाइन के ऊपर चाहिए, तो ऑटोमेटिकली वो सिमेट्रिक आ जाएगा यहाँ पे। तो देखो मैंने क्या किया, कंस्ट्रेंट किया, कंस्ट्रेंट दिस पॉइंट विद रिस्पेक्ट टू दिस आर्क और दिस सर्कुलर पोर्शन। समझ में आ रहा है, इज इट क्लियर टू ऑल? सर फिर से बताना। यस सर। देखो मैंने क्या किया, पहले एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया, उसका डायमेंशन दिया 3 और 10, ये तो पता चल गया। उसके बाद मुझे ये और ये 2 पॉइंट, कॉर्नर के जो 2 पॉइंट है ना, वो मुझे सर्कमफेरेंस के ऊपर चाहिए, तो उसके लिए कंस्ट्रेंट करके ऑप्शन है। कंस्ट्रेंट कोइंसिडेंट, कोइंसिडेंट कंस्ट्रेंट मतलब क्या, ये पॉइंट और ये सर्कमफेरेंस दोनों एक दूसरे को टच चाहिए। ओके तो ये कब पॉसिबल है, देखो जब ये सिमेट्रिक होगा तभी पॉसिबल है ना, एक पॉइंट यहाँ पे टच करेगा, एक पॉइंट यहाँ पे टच करेगा, द लेंथ विल रिमेन सेम 10 और 3। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे कंस्ट्रेंट किया, कंस्ट्रेंट इसका जो कॉर्नर पॉइंट था उसको क्लिक करके सर्कमफेरेंस को क्लिक किया, और इसका जो एंड पॉइंट था उसको क्लिक करके सर्कमफेरेंस को क्लिक किया। सो ऑटोमेटिकली वो क्या हो जाएगा, कंस्टेंट हो जाएगा इसके साथ, सर्कमफेरेंस के साथ। तो ये दो पॉइंट है इसके ऊपर आ जाएंगे। तो दे पॉइंट, ये जो 2 पॉइंट है इसके ऊपर कब आएंगे, जब ये सिमेट्रिकली प्लेस्ड होगा। तो अगर आप डिस्टेंस भी आप अगर मेजर करते हो ना, यहाँ से लेके यहाँ तक का, तो 5 रहेगा, यहाँ से लेके यहाँ तक का। ये देखो, इज इट क्लियर टू ऑल? ये अभी एक्सेप्ट नहीं करेगा क्योंकि हम ज्यादा कंस्टेंट उसको नहीं दे सकते, लेकिन ये डिस्टेंस 5 ही रहेगा यहाँ से लेके यहाँ तक का, ठीक है? उसके बाद नेक्स्ट क्या करोगे, व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप बताओ? कट। नो, पहले फिनिश करना है, दैट इज इंपॉर्टेंट, पहले फिनिश स्केच करो। ओके उसके बाद विच ऑप्शन यू विल यूज, एक्सट्रूड, राइट ना? इट विल आस्क यू कौन सा एक्सट्रूड करना है, तो मुझे ये पार्ट एक्सट्रूड करना है, तो उसको सिलेक्ट करो। अभी देखो अपवर्ड या डाउनवर्ड, सो आई विल सिलेक्ट अ डाउनवर्ड। कितना लेंथ चाहिए मुझे संक, देखो यहाँ पे अगर आप संक देखोगे ना, कितना डिस्टेंस है, हाइट इज 8 इज गिवन, तो आप क्या करोगे यहाँ पे, यू विल मेंशन 8 मेंशन करोगे, ओके करोगे। तो अगर आप प्रॉपरली देखे यहाँ पे, तो यहाँ पे देख सकते हो स्लॉट आ गया ना वहां पे। ओके तो इस तरह से यू कैन कंप्लीट दिस डायग्राम, सिंपल है डायग्राम ड्रॉ करना। ओके उसके बाद नेक्स्ट इज, देखो यहाँ पे सी चैम्फरिंग दी है साइड से, यहाँ पे देख सकते हो ये कर्व पार्ट है ना, यहाँ पे भी चैम्फरिंग है, R6 इज गिवन, रेडियस 6 दिया हुआ है चैम्फरिंग का, और यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं किया है, तो आप 6 और 5 यहाँ पे मेंशन नहीं किया, आप कोई भी कंसिडर कर सकते हो। ओके यहाँ पे भी चैम्फरिंग है, देखो साइड में कॉर्नर पे, यू कैन सी, दिख रहा है कि ये रफ करो सब, यहाँ पे देख सकते हो चैम्फरिंग है ना यहाँ पे कॉर्नर पे। हाँ सर। यहाँ पे भी चैम्फरिंग है, देखो यहाँ पे इस सरफेस के ऊपर, और यहाँ पे भी चैम्फरिंग दिया हुआ है R6। तो चैम्फरिंग के लिए आप 3D में भी चैम्फरिंग कर सकते हो, या फिर 2D में जो ड्रॉ करते हो ना उसमें भी आप चैम्फरिंग कर सकते हो डायरेक्टली। ओके तो देखो काफी सिंपल है यहाँ पे, चैम्फरिंग नहीं सॉरी फिलेट है, आई एम सॉरी, चैम्फरिंग मतलब वहां पे ट्रायंगुलर शेप में उसको कट किया जाता है, और फिलेट मतलब वहां पे सर्कुलर शेप में कट किया जाता है। सो फिलेट करना है, सो यहाँ पे आप स्पेसिफाई कर सकते हो कहाँ कहाँ पे फिलेट करना है, ये सरफेस सिलेक्ट करो, ये सरफेस सिलेक्ट करो, ये सरफेस सिलेक्ट करो, और ये सरफेस सिलेक्ट करो। ओके सिमिलरली यू कैन सिलेक्ट दिस सरफेस ऑल्सो, और ये सरफेस सिलेक्ट करो,
जहां जहां पे चैम्फर करना है, सॉरी फिलेट करना है. यू कैन स्पेसिफाई द रेडियस एज इट इज गिवन एज 6, आप 6 मेंशन कर सकते हो, 5 है तो 5 मेंशन कर सकते हो. 6 अप्लाई करो और कैंसिल करो. यू कैन चेक हियर, देख रहे हैं फिलेट हो गया सब जगह पे. इसको आप अभी क्या कर सकते हो, ये जो वाइजल प्लेट है ना उसको इनविजिबल भी कर सकते हो. इनविजिबल हो गया. इज इट क्लियर टू ऑल? यस सर. फिलेट कैसे करना है? अगर चैम्फर करना रहेगा तो ये चैम्फर का भी ऑप्शन है यहाँ पर. ओके, तो इस तरह से फिलेट हो गया. तो ये पहला पार्ट अपना कंप्लीट हो गया. ओके, तो एज आई हैव टू एक्सप्लेन यू एंड अगेन आई हैव टू ड्रॉ विद द एक्सप्लेनेशन, आई रिक्वायर्ड अराउंड 45 मिनट्स. ओके, 45 मिनट्स मुझे लगे ये ड्रॉ करते करने के लिए. बट अगर मुझे डायरेक्टली ड्रॉ करना होता तो विद इन 10 मिनट्स आई एम एबल टू ड्रॉ दिस डायग्राम. तो उतनी प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए. आई कैन ड्रॉ विद इन 10 मिनट्स दिस डायग्राम, नॉट मोर देन 10. 10 भी ज्यादा ही बोला मैंने. ओके, तो उतना प्रैक्टिस आपको करना है हर एक डायग्राम का. और यहाँ पे नंबर ऑफ देखो, एक्सट्रूजन एक्सट्रूजन रिवोल्यूशन. अभी एक बात समझ के चलो, फॉर एग्जाम्पल ये जो मैंने इनिशियल प्लेट बनाया था, वो प्लेट में अगर मुझे कुछ चेंजेस करने हैं, ओके, तो कंसिडर करो यहाँ पे जो मैंने फिलेट बनाया, फिलेट में अगर मुझे कुछ चेंजेस करने हैं तो फिलेट पे क्लिक करना है, राइट क्लिक करोगे, यहाँ पे एडिट फीचर करोगे, एडिट फीचर करोगे तो यहाँ पे रेडियस आएगा, यहाँ पे 5 है तो यहाँ पे 3 कर दो और ओके कर दो, तो ऑटोमेटिकली 3 पे हो जाएगा. ये चेंजेस दिख रहे हैं आपको यहाँ पे, आपको 5 करना है तो 5 भी कर सकते हो. ये रिकॉल करके देख सकते हो कैसे डायग्राम है. ओके, इफ इट इज गिवन एज 6, अगेन फिलेट पे जाओगे, क्लिक करो, राइट क्लिक करो, एडिट फीचर, यहाँ पे 5 कर दो, नो इश्यू. ओके, 5 पे हो जाएगा फिलेट. कंसिडर करो अगर मुझे डायमेंशंस कुछ चेंजेस करने हैं प्लेट के, अगर लेंथ और ये लेंथ और विड्थ मैंने कुछ अलग दिया, तो एक्सट्रूजन में क्लिक करोगे ना तो सरफेस सिलेक्ट हो जाएगा, राइट क्लिक करो और गो टू द एडिट स्केच. जैसे एडिट स्केच में जाओगे ना, इट विल शो यू 200, तो 200 के जगह पे मैं 300 कर देता हूँ, एंटर करो, और 130 की जगह पे 200 कर देता हूँ, एंटर करो. जैसे आप फिनिश स्केच करोगे ना तो ऑटोमेटिकली वो चेंजेस आपको दिखाई देंगे. इज इट क्लियर टू ऑल? तो मतलब आफ्टर कंप्लीशन ऑफ ड्रॉइंग ऑल्सो यू कैन चेंज दिस. ओके, तो वो मुझे चेंजेस नहीं चाहिए थे, एक्सट्रूजन में जाऊंगा मैं, राइट क्लिक करके एडिट स्केच करूंगा, अगेन आई विल गिव दिस एज 130 एंड दिस एज 200, उसके बाद फिनिश स्केच, तो ना ओरिजिनल डायग्राम. अगर मुझे उसके हाइट में अगर कुछ चेंजेस करने हैं तो क्या करना है, वही सेम प्रोसीजर, एक्सट्रूजन में राइट क्लिक करके एडिट फीचर में करना है अभी, बिकॉज आई वॉन्ट टू चेंज द हाइट. तो अगर हाइट 18 के जगह पे मुझे 50 चाहिए, 50 करो तो वो चेंजेस हो जाएगा. समझ में आ रहा है? तो मुझे 50 नहीं चाहिए, एडिट फीचर में 18 हाइट है उसका, तो आई विल शो द 18 हाइट. ओके करोगे, सो दिस इज द रिक्वायर्ड डायग्राम. ओके, ये डायग्राम जैसे ही कंप्लीट होता है यू हैव टू सेव दिस डायग्राम. ओके, अभी देखो सेव कैसे करना है. गो टू द फाइल, यहाँ पे फाइल ऑप्शन है, सेव एज करो. यहाँ पे आप डेस्कटॉप पे कहीं पे भी आप क्या कर सकते हो, डेस्कटॉप पे आप एक फोल्डर बना दो, न्यू फोल्डर करके. यहाँ पे आप न्यू फोल्डर बना दो, द नेम ऑफ द न्यू फोल्डर विल बी द नेम ऑफ द फुट स्टेप बियरिंग पार्ट्स. यहाँ पे डबल क्लिक करो एंड यू हैव टू सेव द नेम. नेम क्या है उसका? फ्लैंज है, तो यू हैव टू सेव एज इट इज फ्लैंज.
उसके बाद क्या करोगे, सेव करोगे, तो ये पार्ट आपका सेव हो गया। नाउ यू हैव टू मूव टू द नेक्स्ट पार्ट, दिस इज द फर्स्ट पार्ट व्हिच इज कंप्लीटेड, दिस इज सेव्ड। तो इसी तरह से आपको यू हैव टू ड्रॉ ऑल द पार्ट्स व्हिच आर शो। तो ये पहला पार्ट हो गया। अभी देखो ये जो मैंने अलग अलग इसमें मैंने ड्रॉ किए अलग अलग इसमें, ये मैंने पहले रेक्टेंगुलर रिंग बनाया, उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे क्या किया, ये स्लॉट अलग से बनाया। तो एक ही डायग्राम में भी हम लोग ये ड्रॉ कर सकते हो। कैसे करोगे देखो, न्यू करो, अभी मैं फास्ट बनाता हूँ। स्टैंडर्ड में पार्ट क्रिएट करोगे, उसके बाद 2D स्केच, आई विल सिलेक्ट दिस पोर्शन। अभी देखो यहाँ पे मैं रेक्टेंगल ड्रॉ करूंगा, यहाँ पे डायमेंशन, व्हाट आर द डायमेंशंस हियर, 200, उसके बाद यहाँ पे 130, देन आई विल सिलेक्ट अ स्लॉट हियर डायरेक्टली। ये प्रैक्टिस के बाद होगा, अभी नहीं होगा। स्लॉट मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया, ओके। स्लॉट ड्रॉ करने के बाद यू हैव टू गिव द डायमेंशंस हियर, 5, दिस इज 7.5, ये बन गया। नाउ यू हैव टू गिव द डायमेंशंस, यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस आपको स्पेसिफाई करना है। दिस डिस्टेंस इज हाउ मच, दिस डिस्टेंस इज गिवन अस 30, एंड देन अगेन फ्रॉम सेंटर टू दिस डिस्टेंस, दिस डिस्टेंस इज गिवन एज 28, ये बन गया। नाउ अगेन क्या करोगे आप लोग, लाइन यहाँ पे सेंटर लाइन, फर्स्ट वर्टिकल लाइन ड्रॉ करोगे, उसके बाद यहाँ से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करोगे, देन यू विल सिलेक्ट द मिरर, किसका मिरर करना है इसका, उसके बाद मिरर लाइन सिलेक्ट करो, ये लाइन सिलेक्ट किया, अप्लाई करो, डन करो, अगेन मिरर दोनों सिलेक्ट करो, उसके बाद मिरर लाइन इसको सिलेक्ट करो, अप्लाई करो, डन करो, ओके। ये लाइन अगर रखनी है तो रख सकते हो, नहीं रखना है तो नहीं भी रख सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो, नो इश्यू। उसके बाद फिनिश द स्केच, एंड आफ्टर दैट यू कैन सिलेक्ट द एक्सट्रूड, एक्सट्रूड सिलेक्ट करो। अभी सिलेक्ट नहीं किया हुआ बिकॉज यहाँ पे नंबर ऑफ ऑपरेशन आप परफॉर्म, अगर आप सिंगल सिलेक्ट करते हो तो सिंगल सिलेक्ट हो जाएगा, लेकिन मुझे सिंगल नहीं, मुझे कंप्लीट प्लेन को सिलेक्ट करना है। अभी देखो आइदर अपवर्ड और डाउनवर्ड, आई विल सिलेक्ट इट डाउनवर्ड, हाउ मच, 18, तो आई विल सिलेक्ट हियर 18, ओके एंटर। सो ये डायरेक्टली बन गया। सो यू कैन सी द डिफरेंस, आप अलग अलग स्केच में भी आप ड्रॉ कर सकते हो या फिर एक स्केच में भी आप कंप्लीट कर सकते हो। समझ में आ रहा है, इज इट क्लियर? यस सर, पक्का। और जो मैंने दूसरा जो आपको ऑप्शन बताया था, इसमें थोड़ा सा मैं करेक्शन करके दे देता हूँ, ये विजिबल कर देता हूँ। स्टार्ट 2D स्केच, मैंने यहाँ पे 2D स्केच ड्रॉ किया, ओके, और कंसिडर करो यहाँ पे मैंने एक लाइन बना दिया, सॉरी ऐसा पोर्शन बना दिया, और मुझे इसको क्या करना है, रिवॉल्व करना है, ओके। तो कभी कभी क्या करते हो आप लोग ना, गलती से है ना, इसको फिनिश स्केच कर देते हो, क्या करते हो, फिनिश स्केच कर देते हो, और बाद में फिर आपको याद आ जाता है, अरे नहीं इसका एक्सिस बनाना रह गया। तो आप क्या करते हो, स्टार्ट 2D स्केच करते हो और फिर से ये सिलेक्ट करते हो। देखो मैंने क्या किया, स्टार्ट 2D स्केच किया, फिर से सिलेक्ट किया, मतलब ये जो स्केच 2 पे बनाया था आपने ना, ये तो स्केच 2 पे बनाया था, आपने अलग से और एक स्केच बना दिया। और आप क्या करते हो, फिर लाइन सिलेक्ट करते हो और फिर ये सेंटर लाइन सिलेक्ट करते हो, यहाँ से लेके यहाँ तक सेंटर लाइन बना दिया, उसके बाद आप क्या करोगे, फिनिश स्केच करोगे, एंड देन यू सिलेक्ट द रिवॉल्व, क्या रिवॉल्व करना है, इसको रिवॉल्व करना है, ओके। देखो अभी रिवॉल्व ये मैंने सिलेक्ट किया हुआ है ऑलरेडी, स्टिल ये रिवॉल्व नहीं हो रहा है बिकॉज एक्सिस सिलेक्ट ही नहीं हो पाएगा, बिकॉज सी एक्सिस आपने अलग स्केच में ड्रॉ किया है, और ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट है ये आपने अलग स्केच में ड्रॉ किया, दिस इज स्केच नंबर 2 एंड दिस इज स्केच नंबर 3। तो आपने अगर दो पार्ट अलग अलग स्केच में ड्रॉ किए तो वो दोनों एक दूसरे के साथ मैच ही नहीं करेंगे ना, तो ये बहुत सारे मिस्टेक्स आप लोग करते हैं। तो इसलिए मैं बोलता हूँ
जो भी आपको ड्रॉ करना है, स्केच करना है, एक ही स्केच में करना है। जैसे कि मान लो मैंने स्केच 3 यहाँ पे ड्रॉ करने की जरूरत ही नहीं थी, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, इट इज नॉट नेसेसरी। तो व्हाट आई विल डू, आई विल गो टू द स्केच 2 ओनली। अगर मैं गलती से बाहर भी आता हूँ तो आई विल सिलेक्ट द स्केच 2, राइट क्लिक एंड देन हियर एडिट स्केच। और अभी जाके मुझे क्या करना है, आई विल सिलेक्ट अ लाइन, ये सिलेक्ट करो, एक्सिस, सेंटर लाइन, उसके बाद फिर स्केच करो। नाउ व्हेन यू सिलेक्ट द रिवॉल्व, नाउ यू कैन सी ऑटोमेटिकली वो रिवॉल्व हो गया, वहाँ पे अलग से कुछ आपको ये करने की जरूरत नहीं है। तो ये डिफरेंस है, एक ही स्केच में ड्रॉ करना है, अलग अलग स्केच में ड्रॉ करना है। इज इट क्लियर टू ऑल? यस सर। पक्का? तो ये पार्ट हमने बना दिया। नाउ द नेक्स्ट पार्ट इज बुश। सी दिस इज अ बुश पार्ट। मुझे पहले बताओ कि वेदर यू कैन ड्रॉ फर्स्ट पार्ट। कितने लोगों के पास अभी सॉफ्टवेयर अवेलेबल है, दे कैन कमेंट। तो अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं, कितने लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं अभी? दोज आर फॉलोइंग द स्टेप्स। Sir, could you share the picture of the dimensions? Yes, I will as share. In the total file. Yes, I will share. The one you are referring. Do you want it right now? Hello, sir. Do you want it right now or after the lecture? After the lecture is fine, but the dimensions are getting difficult to catch up with, so. Okay. Just a minute, I'm sharing the dimensions or picture. Okay, I have shared in Google Classroom. You can check it. Okay, if you want to see right now, this is the diagram. This is the first question, which I have already shown, already shared with you in a Google Classroom. You can check it. This is the diagram, two-dimensional. Now you have to convert it into three-dimensional.
सबको मिला है डायग्राम? गूगल क्लासरूम चेक करके देखो एक बार। यस सर मिला। यस सर मिला ना, उसमें तीन चार डायग्राम्स रहेंगे टू डायमेंशनल, कितने आई थिंक फोर रहेंगे मेरे ख्याल से, असेंबली एंड डिटेल्स, फोर असेंबली एंड डिटेल्स विल बी देयर, फोर टू फाइव रहेंगे मेरे ख्याल से, चेक कर लो एक बार। ये डायग्राम अगर फिलहाल देख रहे हैं आपको स्क्रीन के ऊपर, तो स्क्रीन के ऊपर भी मैंने रखा हुआ है, इसका हमने 3D में कन्वर्जन किया है। दिस इज अ टू डायमेंशनल व्यू, फ्रंट व्यू टॉप व्यू, वी हैव कन्वर्टेड इनटू थ्री डायमेंशनल। फर्स्ट पार्ट इज फ्लैंज। ओके वन अनदर पार्ट आई फॉरगेट टू टेल यू, यही डायग्राम था ना आई थिंक। This was a diagram. Now you can change the material. देखो, what is the material mentioned over here? The material mentioned is यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, cast iron. Body material is cast iron or flange. The material is cast iron. तो this it is not compulsory. लेकिन आपको अगर identify करने के लिए अलग अलग material अगर आपको select करना है, you can see there is one option. You can see a default. दिख रहा है यहाँ पे appearance default. तो जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे ना, यू विल गेट द नंबर ऑफ मटेरियल्स विच आर शोन ओवर हियर, यहाँ पे देख सकते हो। तो आपको कौन सा सिलेक्ट करना है, कास्ट आयरन आप सिलेक्ट कर सकते हो यहाँ से। यहाँ से आप कलर भी सिलेक्ट कर सकते हो, जिंक है यहाँ पे, वुड, सो मेनी ऑप्शन आर देयर। इसकी जरूरत नहीं है, नहीं किया तो भी चलेगा, देयर इज नो इशू। यहाँ पे देख सकते हो आयरन कास्ट, यू कैन क्लिक ऑन दिस, तो ये ऑटोमेटिकली जो भी कलर रहेगा उसका उसमें कन्वर्ट हो जाएगा, इसको आप सेव कर सकते हो। समझ में आया ना ऑप्शन क्या है, यहाँ पे देखो कास्ट आयरन है यहाँ पे, इसमें आपको दिख जाएगा पूरा। ओके दूसरा अगर मटेरियल देखा जाए तो कौन सा है, गन मेटल इज देयर, माइल्ड स्टील इज देयर, तो यू कैन चेक इन दिस लिस्ट वेदर गन मेटल इज अवेलेबल और नॉट, दैट विल चेक। इट इज नॉट कंपल्सरी अगेन, जो जो डायग्राम है उसको एज इट इज भी रख सकते हो, माइल्ड स्टील भी आप इसमें सर्च कर सकते हो, वेदर इट इज अवेलेबल और नॉट यू टू चेक। यहाँ पे देख सकते हो स्टील, तो आप डायरेक्टली इसके ऊपर भी क्लिक कर सकते हो, तो उसके अकॉर्डिंगली वो चेंज हो जाएगा। ओके सो इट इज अगेन नॉट अ कंपल्सरी, बाय डिफॉल्ट जो है वही रखो, यू कैन चेंज द मटेरियल फ्रॉम हियर व्हिच इज अगेन नॉट कंपल्सरी है, तो उसको सेव करना है एंड देन क्लोज करना है। अगेन यू टू गो फॉर द नेक्स्ट पार्ट, नेक्स्ट पार्ट के लिए क्या करोगे, यू टू क्लिक ऑन न्यू, here you have to click on standard mm part and then create, hamesha then mein standard mm part that is required, metric mein jaake create karna hai, again you have to think for the second one, second one kaun sa hai, this is the second one, can you tell me how to draw this diagram, can anyone tell me,
कैसे शुरुआत करें इसकी? यस एम आई ऑडिबल? यस सर यस सर अभी आवाज आई ना? फटाफट चलो आंसर बताओ। I want to convert it into 3D. How to start? कैसे start करना है बताओ? So we could select the XY plane, and then we can draw the first diagram. Which one? This diagram. That diagram. Complete diagram. 2D. Complete diagram. No, half diagram. Only this complete diagram, half, which is present on the left hand side of this axis. Yeah. Okay, and then revolve. If you draw a complete diagram which is present on the left hand side, then will it be a hollow part? It will become a solid, no? If you draw a complete diagram which is present on the left hand side like this, if you consider this as outer boundary, this complete out as outer boundary. Yahan pe main draw karke bata deta. This is, if you draw this complete diagram, this outer part, and then if you revolve it, will it be a solid part? Will it be a hollow part? Very simple question. If you revolve about the axis, will it be a hollow part? No, sir. Then, see, hamesha dhyan mein rakhna. You need to draw only this part, because as it is a sectional view, na, only this much portion is present. Na, sectional view kise kehte hai, batao mujhe. When you cut any object, the cutting plane wherever touches. I think maine aapko padhaya na drawing ki nahi? Mechanical? Yes sir. Yes sir. Drawing ka drawing ka meta hai koi alag tha? Yes sir. तो whenever any metal or any cutting portion, cutting plate touches the surface, there we have to, that portion we have to show by hatching, correct है ना? तो यहाँ पे सर्फेस प्रेजेंट है ना, इसलिए यहाँ पे हैचिंग आ गया ना। यहाँ पे कुछ सर्फेस प्रेजेंट है क्या? यहाँ पे नहीं है ना, दिस इज अ हॉलो पार्ट ना, इसलिए वहां पे हैचिंग नहीं है। सो व्हाट वी हैव टू डू, we have to draw this portion first, and then we have to draw the center line, and I have to revolve this portion only. ये portion को सिर्फ मुझे क्या करना है? Revolve करना है. Is it clear to all? अगर बीच में अगर portion होता तो वहां पे भी hatching आता था ना? So डायग्राम इज विथ यू, चलो मुझे गाइड करोगे ड्रॉ करने के लिए? चलो बताओ वन बाय वन कैसे करना है। आई विल स्टार्ट विद द 2D स्केच। आई हैव टू सिलेक्ट अ वर्टिकल प्लेन, आइदर दिस प्लेन और दिस प्लेन, कोई भी एक प्लेन सिलेक्ट करो। चलो मैंने सिलेक्ट किया। व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप? फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल ड्रॉ अ सेंटर लाइन, राइट ना, बिकॉज आई वॉन्ट टू रिवॉल्व ना। तो यहाँ पे एक ऑप्शन है सेंटर लाइन का, तो ये मेरा सेंटर पॉइंट है, यहाँ से आप सेंटर लाइन ड्रॉ करोगे। इज इट ओके? सेंटर लाइन मैंने ड्रॉ किया, ये रिमूव कर दो। उसके बाद अगेन लाइन, पहले व्हाट इज द फर्स्ट पार्ट? फर्स्ट ऑफ ऑल यू टू ड्रॉ वर्टिकल लाइन, यहां से लेके यहां तक एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करोगे। ओके, नाउ दिस लेंथ इज, we don't know, we have to calculate each and every length,
चलो एक अप्रोक्सीमेटली हम एक लेंथ ड्रॉ कर लेते हैं, बिकॉज वी डोंट नो द एक्चुअल लेंथ, हाउ मच हाई वी हैव टू ड्रॉ दिस चलो एक वर्टिकल लाइन बना दी है, आफ्टर दैट ड्रॉ वन हॉरिजॉन्टल लाइन लाइक दिस, देन अगेन वन वर्टिकल लाइन, अप्रोक्सीमेटली ड्रॉ करना है, एक एक ड्रॉ किया यहाँ पे, अगेन पर्टिकुलर हाइट तक मैंने एक अगेन एक ड्रॉ किया, उसके बाद यहां से लेके यहां तक अप्रोक्सीमेटली मैंने ड्रॉ किया, यहाँ पे कुछ मेजरमेंट वगैरह लिया नहीं मैंने। नाउ यू हैव टू थिंक, चलो डायग्राम देखो और मुझे बताओ कितना कितना लेंथ आएगा, आप एक्सप्लेन कर पाओगे? चलो वन बाय वन, फर्स्ट ऑफ ऑल यस बताओ मुझे, एक मिनट डायग्राम में थोड़ा सा डिफरेंस है, ये लाइन मैंने यहां तक ड्रॉ किया नीचे तक यहां तक, उसके बाद 3 mm का अंदर सांक है, ओके एंड देन एक्सटेंड दिस लाइन। चलो नाउ दिस इज द करेक्ट वन, चलो वन बाय वन मुझे बताओ व्हाट आर द डाइमेंशंस। यस सर, पूरा पूरा हाइट 84 mm। राइट, नहीं वन बाय वन मुझे बताओ, पहले यहां से स्टार्ट करते हैं, चलो व्हाट इज दिस लेंथ, ये लेंथ कितना होगा, डू यू नो, सी द डायमीटर इज गिवन 68, देख रहे हो वहां पे, यहाँ पे देखो डायग्राम में दिखाता हूँ, यहाँ पे दिस लेंथ इज गिवन 68, देख सकते हो यहाँ पे 68 है, और व्हाट इज द इनर डायमीटर, इनर डायमीटर इज शोन ओवर हियर 50, तो 68 माइनस 50 दैट इज 18, बराबर कि नहीं, 18 को 2 करोगे तो 9 हो जाएगा, राइट है कि नहीं, यस ओके, तो ये बिट कितना हो जाएगा 9, तो बिट आपने दिया 9, समझ में आया कैसे आपको कैलकुलेट करना है, ओके आफ्टरवर्ड्स This height is given as 15. See the diagram. This height is given as 15. तो इसको 15 करो. Okay, तो ऊपर का diagram थोड़ा सा ये हो रहा है. तो better क्या करोगे? आप ऊपर से start करो. चलो. This middle length is how much? यहाँ से लेके यहाँ तक. Is it shown? 40. 40. लेकिन वो कहाँ से कहाँ तक दिया? That we have to check. From here to here, yes, that is given as 40, na? Yes. ठीक ऊपर से स्टार्ट करते हैं हम लोग, दिस लेंथ इज गिवन एज 12, राइट? यस सर 12, दिस लेंथ इज 12, व्हाट इज दिस लेंथ, 15, 15 है क्या, this length is given as 15, okay, now what is this length that we have to measure, theek hai, uske baad ye jo gap hai that gap is 3 na, which is shown 3 hai ye gap, right hai, Now what is this height is given as 40, just a minute, hmm.
bottom length is 15. डिलीट कर देता हूँ, ये 3 हो गया. ओके ओके टोटल हाइट इज हाउ मच? टोटल हाइट सर 84, टोटल हाइट इज 84. टोटल हाइट इज 84 ना. सो डायमेंशन हमें वन बाय वन ही करना पड़ेगा. कैन यू मेजर दिस लेंथ? ये लेंथ कितना है? चलो बताओ मुझे फटाफट. दिस लेंथ इज हाउ मच? ये वाला दिस लेंथ. चलो आउटर इज 80. 80 माइनस 65 13 राइट ना? This outer is 78. Then this is 65. 78 minus 65 is 13. 13 divided by 2. That is 6.5. So this length is 6.5. Okay. Then how much is this height? Height kitna diya hai unhone? 8 mm na? Yes. This height is 8. ओके नाउ अगेन वी हैव टू मेजर दैट विड्थ. अभी देखो ये 68 है, सॉरी ये कितना है 65 है और ये वाला 50. 65 माइनस 50 दैट इज 15. 50 15 डिवाइड बाय 2 दैट इज 7.5. सो डायमेंशन दिस इज 7.5. 7.5 हो गया. ओके तो यहां तक क्लियर है. उसके बाद 7.5 हो गया, 12 माइनस 8 इज 4. एंड व्हाट इज दिस हाइट? इफ यू मेजर दिस हाइट, दिस हाइट विल बी 40 प्लस 30 दैट इज 70, 74. This height is mentioned as 40 and this height is by default 15. Okay, now it is correct. Okay, if you check it clearly, यहाँ पे आप देख सकते हो, this length is 9, this is 15, this is 40, correct है? This is 15, 12, 6.5, 7.0. Now, as the axis is drawn, we have to just specify the distance between these two. What is the inner diameter? Inner diameter is 50. तो 50 देना है आपको, तो automatically ये question बन गया. Is it clear to all? ये बन गया. उसके बाद क्या करना है? Just simply finish the sketch. जैसे finish करोगे, revolve करो. इसको revolve करना है about this axis. उसके बाद okay करना है, cancel करना है. So this is the required part. Okay, so this is the actual diagram. So is tarah se aapko, you have to finish the second diagram. Now what is the remaining part? Remaining part is what? Yahan pe aap dekh sakte ho, thoda sa dimension mein thoda sa time laga hame. Yahan pe dekh sakte ho, yahan pe sunk dikhai de raha hai. This portion sunk 8 wide. So ye sunk is nothing but yahan pe jo humne jo draw kiya tha na hollow part. तो वही पार्ट मुझे वहां पे सॉलिड पार्ट ड्रॉ करना है. यहाँ पे इंस्टेड ऑफ हॉलो पार्ट देयर विल बी अ सॉलिड पार्ट. तो वही पार्ट मुझे यहाँ पे ड्रॉ करना है. तो अगर मुझे यहाँ पे ड्रॉ करना है, यू कैन सिलेक्ट एनी सरफेस, जो भी सरफेस जहां से भी आपको स्टार्ट करना है
So what I will do, as I have to draw over here, simply आप अगर चाहिए यहाँ पे तो यू कैन सेलेक्ट दिस वर्टिकल, मेक इट विजिबल. ये भी अगर आपको चाहिए तो विजिबल रख सकते हो, इट इज अगेन डिपेंड्स ऑन यू. नाउ ये जो पोर्शन है वो मुझे कहाँ से स्टार्ट करना है, आई हैव टू स्टार्ट फ्रॉम हियर, यहाँ से मुझे वो सन ड्रॉ करना है. ओके, स्टार्ट टू डी स्केच, देन आई विल सिलेक्ट दिस सर्फेस. ये सर्फेस को मैं सिलेक्ट करूंगा, यहाँ पे देख सकते हो I have selected this surface. Now, इस surface select करने के बाद I will draw again a rectangle. Sorry, 2 point center की जरूरत नहीं है, 2 point से एक rectangle draw किया. What are the dimensions for this rectangle? You know that dimensions. ये length कितना है? That is 3. उसके बाद height कितना था? 10 था, right? नहीं, rectangle जो हमने draw किया था. Again, I have to do the same thing. Same thing क्या करना है? यहाँ पे देख रहे हो? कोइंसिडेंस, यहाँ पे क्लिक करो, ये जो पॉइंट है ये सर्कल के साथ कोइंसिडेंट होना चाहिए, और ये जो लास्ट पॉइंट है इसका, ये भी इसके साथ कोइंसिडेंट होना चाहिए. तो मैच हो गए दोनों पॉइंट्स, राइट है कि नहीं? उसके बाद क्या करोगे, फिनिश स्केच करोगे. फिनिश स्केच करने के बाद एक्सट्रूड करना है. एक्सट्रूड विच पोर्शन? ये पोर्शन को एक्सट्रूड करना है, नीचे नीचे की तरफ एक्सट्रूड करना है. यस, व्हाट इज द हाइट? हाइट इज 8, करेक्ट है कि नहीं? उसके बाद ओके करोगे, तो इस तरह से ये पोर्शन बन गया. तो ये संघ भी हमने ड्रॉ किया यहाँ पे 8 mm का. सो ये संघ और वो वहां पे जो हमने हॉलो पर ड्रॉ किया, दोनों एक दूसरे के साथ मैच करेंगे. इज इट क्लियर टू ऑल? फिर हम क्या करेंगे यहाँ पे, आई विल सेव दिस डायग्राम, फाइल में जाना है, सेव एज. नाउ यहाँ पे हमने फ्लैंज दिया, सो इंस्टेड ऑफ फ्लैंज द नेम इज बुश, और यहाँ पे सेव कर दो. इज इट क्लियर टू ऑल? डायग्राम कैसे ड्रॉ किया हमने? यू हैव टू मेजर. डायग्राम आप कैसे भी ड्रॉ कर सकते हो, और अगर वैसे नहीं ड्रॉ करना है तो सिंपल मैं आपको लॉजिक बता देता हूँ. सभी डायमेंशंस आप मेजर करके रखो, मेजर करने के बाद वन बाय वन आपको एक एक लाइन ड्रॉ करते जाएंगे. फॉर एग्जाम्पल इसको मैं रफ कर देता हूँ. जैसे आप न्यू पे जाओगे, ओपन करो, क्रिएट न्यू, इन दैट स्टार्ट टू डी स्केच, ये सिलेक्ट करो. ओके, अब जब स्टार्ट यहाँ से करोगे तो सिलेक्ट करते वक्त अभी देखो, यहाँ से यू हैव टू सिलेक्ट द हाइट. व्हाट इज हाइट? हाइट इज 74. तो मैं यहाँ पे सॉरी, हाइट इज 74, सॉरी 74, पहले 74 ड्रॉ किया. आफ्टर दैट यू हैव टू सिलेक्ट द हॉरिजॉन्टल लाइन. हॉरिजॉन्टल कितना है? दैट इज आई थिंक 7.5. 7.5. Again you have to select the vertical height. So vertical height is 8. Then again horizontal line. Horizontal length is how much? That is 6.5. Okay. Again you have to select the vertical height. Vertical height is 12. Well draw kiya. Uske baad horizontal length kitna hai? What is the horizontal length? How much you are getting? That is kitna kiya tha humne horizontal length? और यू कैन स्टार्ट विद द बॉटम पार्ट, यहाँ पे दिख रहा है, लाइन सिलेक्ट करो, यहाँ से स्टार्ट करते हैं. व्हाट इज द हॉरिजॉन्टल लेंथ? दैट इज 78 माइनस 65, सॉरी 68 माइनस 59 हो जाएगा ये, 9 एंटर करो. उसके बाद हाइट, हाइट यू हैव टू सिलेक्ट. हाइट इज गिवन एज 15, तो 15 मैंने यहाँ पे किया. उसके बाद अंदर की तरफ 3 mm है, तो यहाँ से 3 mm. अगेन हाइट, how much height is there? The height is 40. उसके बाद फिर से यहाँ पे 3 mm, and then थ्री एम एम के बाद यहां से इस लाइन तक आपको क्या करना है, you have to extend this and then you have to connect this to. एक लाइन ड्रॉ करो एंड देन ट्रिम द रिमेनिंग पार्ट. ये पार्ट और ये पार्ट ट्रिम कर दिए. इन दिस वे यू कैन ड्रॉ द डायग्राम. उसके बाद क्या करना है, सिंपली लाइन सिलेक्ट करो, ये पॉइंट लेना है आपको,
show the axis. Okay, after that finish the sketch and then revolve. ओके कुछ डायग्राम इसमें कुछ चेंजेस किए रहेंगे इसकी वजह से. हाँ राइट, एक पार्ट रहेगा अपना स्केच में जाना है, राइट क्लिक करो एंड एडिट स्केच करना है. हाँ स्पेसिफाई द डिस्टेंस डायमेंशन फ्रॉम सेंटर टू दिस लाइन, दिस इज 50 दैट यू टू शो. फिर स्केच करना है एंड देन रिवॉल्व करना है and then okay karna. So in this way you will be able to complete the diagram. So again it's up to you, aapki understanding kaisi hai, aap usko kis tarah se read karte hain. As per your knowledge, as per your convenience, you can draw the diagram two dimensional view and then convert it into three dimensional view. Is it clear to all? Second diagram kaise draw kiya? To jinke paas software available hai, just a minute. ओके तो इनके पास सॉफ्टवेयर अवेलेबल है, दे कैन स्टार्ट प्रैक्टिसिंग. दो पार्ट्स मैंने बना दिए, फ्लैंज एज वेल एज बुश. नाउ यू कैन प्रैक्टिस फॉर डिश डिस्क देन शाफ्ट एंड पिन. ओनली थ्री पार्ट्स आर रिमेनिंग. काफी सिंपल सिंपल पार्ट है. मैं डायग्राम में आपको दिखा देता हूँ टू डायमेंशनल व्यू में. सी थर्ड पार्ट इज शाफ्ट, काफी सिंपल पार्ट है. देखो दोनों सर्कुलर पोर्शन है. सो यू हैव टू ड्रॉ अ शाफ्ट. देन पार्ट नंबर फोर दैट इज डिस्क, काफी सिंपल. देखो इसमें भी यही हाफ पोर्शन ड्रॉ करना है एंड उसको रिवॉल्व करना है एंड द रिमेनिंग पार्ट इज पार्ट नंबर फाइव दैट इज पी. ओके तो ये जब कंप्लीट करोगे ये फाइव पार्ट्स, आफ्टर कंप्लीशन ऑफ फाइव पार्ट्स आई विल एक्सप्लेन यू हाउ टू असेंबल ऑल दिस पार्ट्स टुगेदर. सो अपना एम यही रहेगा, फर्स्ट हमने ये दोनों ड्रॉ किए पार्ट नंबर वन पार्ट नंबर टू. नेक्स्ट लेक्चर वी विल ट्राई टू फिनिश, थोड़ा सा मैं रिवीजन भी ले लूंगा. वी विल ट्राई टू फिनिश रिमेनिंग थ्री पार्ट्स एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर, नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर वी विल ट्राई टू असेंबल ऑल दिस पार्ट्स टुगेदर. ओके तो पहले फर्स्ट पार्ट इम्पोर्टेंट पार्ट इज यू शुड नो हाउ टू ड्रॉ और हाउ टू कन्वर्ट टू डायमेंशनल व्यू इनटू थ्री डायमेंशनल व्यू. ओके जैसे असेंबली जैसे कंप्लीट करते उसके बाद भी थोड़ा सा प्रोसीजर है. अगेन यू हैव टू कन्वर्ट इनटू टू टू डी, मतलब जो भी आपने व्यू ड्रॉ किया है थ्री डायमेंशनल असेंबली जो ड्रॉ किया है, अगेन यू हैव टू ड्रॉ द सेक्शनल व्यू ऑफ दैट. तो उसको कैसे स्केच में रिप्रेजेंट करते हैं वो भी पार्ट में आपको बताऊंगा. सो फर्स्ट वेरी मच इम्पॉर्टेंट पार्ट इज रीडिंग ऑफ डायग्राम. रीडिंग आता है सबको, इज इट क्लियर टू ऑल? मैंने ये एच सेवन क्या होता है, एच एट क्या होता है, वॉट इज ई एट, वॉट इज एच एट, आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन इट टू यू. वॉट इज द मीनिंग ऑफ थ्री triangles which are shown over here. Okay, sab maine explain kiya hua hai aapko har ek cheez. What is the meaning of this, ye kya hai, part list kya hota hai, I have already explained in the last lecture. This is a part list, part name is given, material is given, quantity is given. Okay, so is anything else that you want to ask? देखो यहाँ पे एक sign दिख रहा है, two circles, एक external circle है एक internal circle है. ये sign क्या represent करता है? See A, this is A, आप देख सकते हो ये A part है. तो part number A और ये जो part है जो यहाँ पे arrow से show किया हुआ है, it is shown by यहाँ पे. Okay, so these two parts are concentric, मतलब उसका दोनों का एक्सिस एक ही है. एक्सिस क्या होगा, एक ही लाइन पे रहेगा दोनों का. तो इसका मीनिंग ये है, व्हेनेवर दिस टाइप ऑफ सिंबल इज देयर. ये तो पता है आपको, दिस इज परपेंडिकुलर टू पार्ट नंबर ए, एक्सिस ऑफ दिस टू विल बी परपेंडिकुलर. और कुछ है, ये देखो यहाँ पे टू ट्राइंगल क्यू है, यहाँ पे थ्री ट्राइंगल क्यू है. यू शुड नो ऑल दिस थिंग्स. जितने ट्राइंगल ज्यादा आएंगे उतना सरफेस फिनिशिंग इज मोर.
यहाँ पे देख सकते हो थ्री ट्रायंगल्स। व्हाट इज मीनिंग ऑफ कैपिटल एच सेवन एच एट ओके एच सिक्स हाउ टू रीड द चार्ट टॉलरेंस चार्ट यू शुड नो। ओके तो आज जो भी मैंने बताया आपको इज इट क्लियर टू ऑल हाउ टू कन्वर्ट टू डायमेंशनल व्यू इनटू थ्री डायमेंशनल व्यू। किसी को डाउट है तो पूछ सकते हैं। Yes, any doubt from anyone? Again, I am telling, अगर आप अटेंडेंस के लिए सिर्फ बैठ रहे हो तो मत बैठा करो, इट इज नॉट कंपल्सरी। योर अटेंडेंस विल बी ऑटोमेटिकली मार्क्ड, यहाँ पे ऑटो ऑटो फीचर है जीमेल जी सूट पे। सो कितने स्टूडेंट्स ने कितना टाइम अटेंड किया है, all comes in this attendance. यहाँ पे पूरा डिटेल आ जाता है कब आपने लेफ्ट किया मीटिंग को, कब ज्वाइन किया। कितना टाइम अटेंड किया आपने अभी तक, पूरा डिटेल यहाँ पे आ जाता है। लास्ट लेक्चर में कितने लोग एब्सेंट थे? सर मेरा नेटवर्क प्रॉब्लम था लास्ट लेक्चर में। ओके लेक्चर टू वीडियो। ओके सी आई हैव ऑलरेडी फॉरवर्डेड टू वीडियो लेक्चर्स ऑन यूट्यूब, तो मैं कोशिश करूंगा इसके ऊपर पूरा एक वीडियो लेक्चर बना के आपको सेंड करूँ, विच विल बी देयर, जिसमें हाउ टू क्रिएट अ पार्ट्स एंड हाउ टू असेंबल ऑल दिस पार्ट्स हाउ टू कन्वर्ट थ्री डी मॉडल इन टू अ ड्रॉइंग शीट। ड्रॉइंग शीट में कैसे उसको कन्वर्ट करना है, हाउ टू ड्रॉ द सेक्शनल व्यू। ओके सिर्फ प्रीवियस वीडियो ओके इन दैट लेक्चर देर इज ओनली वन प्रॉब्लम व्हाट आई एम नॉट गेटिंग व्हाई इट इज हैपनिंग। सी व्हेनेवर आई एम रिकॉर्डिंग दैट वीडियो, जैसे देखो फॉर एग्जाम्पल इसको मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ फॉर एग्जाम्पल उस वीडियो में, आपको वीडियो में पता चलेगा, जैसे मैं रिवॉल्व के ऊपर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे देखो ये जो स्क्रीन के ऊपर ये दिखाई दे रहा है, ये जो पोर्शन दिख रहा है प्रॉपर्टीज का, प्रॉपर्टीज जो ऑप्शन है यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन है, प्रोफाइल एक्सिस डायरेक्शन एंगल ओके। सो ये जो पोर्शन है ना दैट इज इनविजिबल इन दैट रिकॉर्डिंग, व्हाई आई एम नॉट गेटिंग मुझे पता नहीं क्यों नहीं वहां पे मिल रहा है। तो अभी आपको ये विजिबल है सर, वो अलग विंडो खुलती है ना इसलिए। क्या कह रहा? हाँ अभी है। नहीं नहीं अभी दिख रहा है ना आपको, अभी है वो विजिबल है। हाँ अभी विजिबल है वो दिख रहा है, लेकिन जब मैं करता हूँ पीसी के ऊपर स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो वीडियोस में आपको सेंड किया हुआ है ना, आपने देखा है वो वीडियो, तो उसमें जो मैं रिकॉर्डिंग किया है ना तो वहां पे ये पोर्शन नहीं दिखाई देता है, बाकी सब कुछ दिखाई देता है, ये ड्रॉ करता हूँ सब दिखाई देता है, सिर्फ ये रिवॉल्व के ऊपर एक्सट्रूड के ऊपर जब क्लिक करता हूँ ना ये पोर्शन दिखाई नहीं दे रहा है। उसका रीजन नहीं समझ में आया क्यों नहीं। सर वो एप्लीकेशन समझता है, ये जो विंडो खुली है ना आपने वो सिस्टम एप्लीकेशन समझता है, मतलब एक अलग विंडो खुली है। आप स्क्रीन शेयर करते हो तो विंडो शेयर करते हो ना, मतलब एक एप्लीकेशन शेयर करते हो जब स्क्रीन शेयर करते हो, तो ये जो ये गूगल मीट है वो इसको अलग एप्लीकेशन समझता है।
स्क्रीन रिकॉर्ड जब करते हैं ना हम लोग, नहीं ना वो गूगल पे में जीमेट जीम सॉरी गूगल मीट पे नहीं मैं बात कर रहा हूँ, स्क्रीन शेयर सॉरी स्क्रीन रिकॉर्डिंग जब करते हैं ना उसमें तो दिखना चाहिए ना प्रॉपरली, स्क्रीन रिकॉर्डिंग में ये विजिबल नहीं होते, बाकी सब कुछ विजिबल रहता है, सिर्फ ये जो पोर्शन है प्रॉपर्टीज का ये जो अभी यहाँ पे दिख रहा है वो उसमें नहीं दिखाई दे रहा है, उसका रीजन नहीं समझ में आ रहा है। ठीक है, ये आपको पता चलेगा उससे आपको हेल्प हो जाएगा थोड़ा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आई विल ट्राई टू कुछ डाउट है इसमें कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो रिगार्डिंग दिस सॉफ्टवेयर। देखो ये स्टार्टिंग पे जैसे रहेगा आपका, ये मैं क्लोज कर देता हूँ। हाँ स्टार्टिंग पेज है, यहाँ से क्या करना है, हाउ टू स्टार्ट न्यू पे, स्टार्ट न्यू पे। देखो आप डायरेक्टली अगर यहाँ से स्टार्ट करते हो देर इज नो इश्यू, बट जो भी आप डायमेंशंस आफ्टर कंप्लीशन ऑफ योर डायग्राम जो भी डायमेंशंस दोगे ना ऑल द डायमेंशंस विल बी इन इंचेस, तो इसके साथ और उसके साथ मैच नहीं कर पाओगे आप लोग, काफी कुछ डिफरेंस आएगा। सो बेटर है गो टू द न्यू एंड देन मेट्रिक स्टैंडर्ड एमएम पार्ट। दूसरा जो है ये असेंबली रहता है, असेंबली जब आप स्टार्ट करोगे यू कैन गो टू द स्टैंडर्ड एमएम असेंबली, एंड जैसे ही असेंबली कंप्लीट हो जाएगा देन अगेन यू हैव टू कंप्लीट इनटू अ ड्राइंग, तो उसमें आपको एनसी एमएम ड्राइंग में जाना है। दीज आर द स्टेप्स यू हैव टू फॉलो। जैसे स्टैंडर्ड एमएम में जाओगे यू हैव टू क्रिएट, एंड क्रिएट करने के बाद अगेन यहाँ पे ऑल द एक्सिस आर एक्सिस प्लेन्स आर देयर, यू कैन गो टू द यू कैन क्लिक ऑन द स्केच, जिस प्लेन के ऊपर आपको जो भी ड्रॉ करना है उसके अकॉर्डिंगली आप सिलेक्ट करके उसके अकॉर्डिंगली ड्रॉ कर सकते हैं। ऑलवेज ट्राई टू ड्रॉ सिमेट्रिकली, सेंटर में ही ड्रॉ करने की कोशिश करो। देखो यही डायग्राम में इस तरह से भी ड्रॉ कर सकता हूँ, फॉर एग्जाम्पल ये लाइन मिल रही है यहाँ पे, एक्सिस मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया, इंस्टेड ऑफ दिस मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया और रेक्टेंगल मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया यहाँ पे फिनिश। उसके बाद ऐसे रिवॉल्व करना है, हैव टू सिलेक्ट द एक्सिस एंड ओके करो। तो देखो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया, डायग्राम आपका सेम ही रहेगा, 3D मॉडल विल बी सेम, बट अगर आपको कुछ ड्रॉ करना है फॉर एग्जाम्पल इफ यू वांट टू सिलेक्ट एनी पर्टिकुलर प्लेन तो उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी। जैसे कि ये तो सिमेट्रिक है नो प्रॉब्लम, ये भी सिमेट्रिक, ये देखो ये हॉरिजॉन्टली आ गया नीचे आ गया, उसका भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन थर्ड से जो सिलेक्ट कर रहे हो देखो इफ यू वांट टू ड्रॉ समवेयर ओवर हियर तो वहां पे प्रॉब्लम आ जाएगा, तो इसलिए बेटर है कि आप सिमेट्रिकली ड्रॉ करो। देखो ये प्लेन कहाँ पे आ रहा है, देखो इज इट सिमेट्रिक, नो, इफ यू वांट टू ड्रॉ एट सम डिस्टेंस फ्रॉम दिस प्लेन देन इट इज वेरी डिफिकल्ट टू ड्रॉ, सो बेटर है कि सिमेट्रिकली ड्रॉ करो जितना भी हो सके उतना, एटलीस्ट ये दो, ये वाला और ये इस प्लेन के बारे में छोड़ दो, नो नीड टू सिमेट्रिकल। यहाँ पे देखते हो वाई जेड प्लेन है, वाई जेड प्लेन इट शुड बी अबाउट वाई जेड प्लेन एंड एक्स वाई प्लेन, इट शुड बी सिमेट्रिक अबाउट वाई जेड एंड एक्स वाई प्लेन। तो जितना पोर्शन हो जाए, जैसे कि मैंने यहाँ पे डायग्राम जो ड्रॉ किए हुए हैं आप देख सकते हो, ये डायग्राम देखो यहाँ पे ओरिजिन अगर मैं स्टार्ट कर वाई जेड प्लेन, इसको विजिबल किया मैंने, इसको विजिबल किया, नाउ यू कैन सी, इसको मैं रिवॉल्व करके दिखाता हूँ, इट इज सिमेट्रिक अबाउट दिस टू। तो सिमेट्रिक जब रखोगे ना तो जब असेंबली जब आप करोगे, व्हेन यू असेंबल ऑल दिस पार्ट्स इट इज वेरी इजी टू असेंबल ऑल दिस पार्ट्स। असेंबल करते वक्त वी हैव टू मैच द प्लेन्स, फॉर एग्जांपल इफ आई वांट टू मैच दिस प्लेन विद द सेंटर प्लेन ऑफ द अदर पार्ट, सो इट इज वेरी इजी टू मैच दिस टू। अगर ये सिमेट्रिकल नहीं रहेंगे तो मैच करते वक्त काफी सारे प्रॉब्लम होंगे आपको, सो बेटर है कि सिमेट्रिकली जो भी ड्रॉ करना है मोस्ट प्रॉब्ली सिमेट्रिकली ड्रॉ करो। और भी काफी सारे ऑप्शन है, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, यस
2D स्केच है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो देर आर ऑप्शन प्लेन. व्हाट डू मीन बाय दिस ऑप्शन? कंसिडर करो ये प्लेन है, इसको अगर मुझे एक पर्टिकुलर डिस्टेंस में मुझे और एक प्लेन ड्रॉ करना है तो ऑफसेट फ्रॉम प्लेन करना है. जस्ट अ मिनट, सबको विजिबल कर देता हूं. कौन से प्लेन के थ्रू ऑफसेट करना है तो ये प्लेन सिलेक्ट करूंगा. कितना डिस्टेंस पे ऑफसेट करना है, सो कंसीडर करो 50 डिस्टेंस पे ऑफसेट करना है, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे देख सकते हो आप लोग 50 डिस्टेंस पे क्या हो गया, एक प्लेन जनरेट हो गया. सो यू कैन सिलेक्ट इट फ्रॉम ऑफसेट. ऑफसेट में काफी सारे ऑप्शन है, ऑफसेट फ्रॉम प्लेन, पैरेलल टू प्लेन, मिड प्लेन, थ्री पॉइंट्स, काफी सारे ऑप्शन आर अवेलेबल. इसका यूज क्या है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं 2D स्केच सिलेक्ट करता हूँ, इफ आई सिलेक्ट दिस पोर्शन और यहाँ पे मैंने अगर सर्कल ड्रॉ किया, एक सर्कल मैंने ड्रॉ किया, एक एग्जांपल बता रहा हूँ मैं आपको. गिव द डायमेंशंस, कंसीडर द डायमेंशंस आर 50. एंड देन अगेन आई विल सिलेक्ट द अदर प्लेन और यहाँ पे भी एक छोटा सा सर्कल में ड्रॉ करता हूँ, उसका डायमेंशंस अगर मैं देता हूँ स्केच, तो ये दोनों अलग अलग जगह पे मैंने ड्रॉ किया हुआ है. सो देयर इज वन ऑप्शन कॉल्ड एज अ लॉफ्ट. ओके, तो लॉफ्ट जब सिलेक्ट करोगे ना, यू हैव टू सिलेक्ट दिस टू सरफेसेस. जैसे लॉफ्ट करोगे ना और ओके करोगे, सो ऑटोमेटिकली कोनिकल शेप बन जाएगा. यू कैन सी दिस कोनिकल शेप. मैं इसको थोड़ा सा एक्सिस को थोड़ा सा विजिबिलिटी ऑफ कर देता हूँ. Yes, you can see the conical shape which is formed over here. Okay, so that means what is axis height? If axis height is given, axis height is given as 50 mm. So in this case, you can select this height as 50 mm. तो उस तरह से आप cone form कर सकते हो. आप बोलोगे यहाँ पे ये first term type क्यों बना है? So you can edit this. ये कौन सा portion है? इसको select करो, right click करो और यहाँ पे इंस्टेड ऑफ दिस सर्कल आप क्या कर सकते हो, वहां पे पॉइंट भी ला सकते हो. पॉइंट कहां पर है? यहाँ पे पॉइंट रहता है. सो आप यहाँ पे पॉइंट भी सिलेक्ट कर सकते हो और फिर स्केच करोगे. तो मैं डिलीट कर देता हूँ, यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन रहता है. ओके, तो यहाँ पे पॉइंट है एंड अगेन यहाँ पे 2D स्केच करता हूँ और एक सर्कल. अभी मैं डायमेंशंस नहीं दूंगा, अप्रोक्सीमेटली एक बना दिए. आफ्टर दैट यू कैन लॉफ्ट, यू कैन सिलेक्ट दिस पॉइंट एंड दिस सरफेस और ओके कर देने का. तो इंस्टेड ऑफ ये प्लेन की विजिबिलिटी की जरूरत नहीं है. ओके, तो यहाँ पे कोन बन गया. सो अगर इस तरह से कुछ लॉफ्टिंग वगैरह करना है आपको, देन इन दैट केस यू कैन सेलेक्ट दिस ऑप्शन, पैरेलल प्लेन को ऑफसेट करना. सो इफ यू वांट अनदर प्लेन ऑन विच यू वांट टू ड्रॉ एनी पर्टिकुलर टू डायमेंशनल व्यू, इन दैट केस यू कैन यूज दिस ऑप्शन प्लेन. ओके, तो धीरे धीरे करके हम लोग देखेंगे. ज्यादातर हमें इसी के ऊपर खेलना है. देखो, एक्सट्रूड, रिवॉल्व, ये दो ही ऑप्शन इंपॉर्टेंट है. लॉफ्ट वगैरह हम ज्यादातर यूज नहीं करते, लॉट स्वीप वगैरह, कॉइल वगैरह हम ज्यादातर यूज नहीं करते. वी आर ओनली गोइंग टू डील विद एक्सट्रूड रिवॉल्व, दीज आर द टू मेन फंक्शंस. इसी के ऊपर हमें पूरा ये करना है, 3D मॉडल बनाना है ज्यादातर केसेस में. जहां जहां पे पॉसिबल है वहां वहां पे मैं आपको शो करूंगा कि ये पोर्शन, पर्टिकुलर पोर्शन कैसे बनाना है बाय यूजिंग दिस कमांड्स. ओके,
स्केच में भी ये सब देख लो आप लोग कैसे करना है। ये जो ऑप्शंस यहाँ पे दिख रहे हैं पैरेलल, अगर इसका भी इम्पोर्टेंस है तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे मैं आपको बताऊंगा व्हाट आर द यूज ऑफ ऑल दिस कंस्टेंट्स विच आर शोन ओवर हियर। इज इट क्लियर टू ऑल? अभी जो मैंने प्रोसेस बताया वो समझ में आया? Yes, students. How to use loft? Okay, any doubt? है तो पूछ सकते हो। सर यूटी कुछ आइडिया है यूटी का आपको? यूटी का मैं एक ही बताना चाहूंगा, आप पढ़ाई करके रखो, यूटी देखते हैं हम लोग, क्योंकि अभी फाइनल ईयर का, फाइनल ईयर में सब बिजी है बिकॉज फाइनल ईयर ओरल वाइवा, इंटरनल टेस्ट, देन प्रोजेक्ट वाइवा, ऑल दिस वर्क इज गोइंग ऑन, सो आई कैन नॉट प्रेडिक्ट कि व्हेन विल बी द यूटी वन। हो सकता है ऐसे भी हो सकता है फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में भी हो जाए यूटी का, बट हम एग्जैक्ट डेट नहीं बता सकते आपको। करेंटली ऑल द फैकल्टीज आर बिजी इन फाइनल ईयर वर्क, फाइनल ईयर स्टूडेंट्स, बट आप पढ़ाई करके रखो, चालू रखो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सर आपने बताया नहीं था, आपने बोला था अक्टूबर फर्स्ट वीक में है तो अभी कैसे हो गया, सो वही बता रहा हूँ मैं, पढ़ाई स्टार्ट करो। ऐसे समझ के चलो सेप्टेम्बर लास्ट वीक तक एग्जाम है करके। निखिल कैन यू गिव अ रिकैप? निखिल ठोसर आर यू देयर? यस निखिल, अच्छा सर, और मिनी प्रोजेक्ट का फर्स्ट रिव्यू कब होगा? मोस्ट प्रोबेबली अक्टूबर फर्स्ट वीक, स्टिल नो कंफर्मेशन, सेप्टेम्बर लास्ट वीक या अक्टूबर फर्स्ट वीक। आप लोग गाइड से कंसल्ट करो और प्रिपेयर करके रखना। एमसीक्यू या सब्जेक्टिव का मोस्ट प्रोबेबली एमसीक्यूज ही रहेंगे। If college starts, then chances are less. Most probably MCQs will be there. Anything else? तो आई होप कि आपको आइडिया आ गया है कि आपको इसमें 3D सॉफ्टवेयर में क्या क्या करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू रीड द डायग्राम प्रॉपरली, केयरफुली रीड करना है, देन यू हैव टू कन्वर्ट इनटू, कंसीडर करो किसी का अगर क्वेश्चन रहेगा, सर अगर इसके लिए 15 मार्क्स अलॉटेड है एंड इफ दिस क्वेश्चन अराइजेस इन द एग्जाम, देन व्हाट विल बी द मार्क डिस्ट्रीब्यूशन। सो इट डिपेंड्स ऑन द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ पार्ट। जैसे कि दिस पार्ट इज डिफिकल्ट टू ड्रॉ, दिस टू पार्ट्स, सो मोर वेटेज विल बी गिवन फॉर दिस टू डायग्राम्स। तो अगर कंसिडर करो किसी ने इफ यू वांट टू कन्वर्ट डिटेल्स इनटू असेंबली, तो पहले आपको ये 3D मॉडल बनाना है, उसके बाद उसको कन्वर्ट करना है। तो कोई कोई पूछता है सर हमने 3D मॉडल बनाया बट
अगर टाइम नहीं मिला एंड इफ यू ओनली ड्रॉ जस्ट वी जस्ट कन्वर्टेड 2D इनटू 3D वेदर वी विल गेट मार्क्स और नॉट. सो इन दैट केस यू विल गेट द मार्क्स, डेफिनेटली यू विल गेट द मार्क्स. अगर आपने ये पांचों पार्ट्स का अगर कन्वर्जन भी करके रखा है 3D में, ओके, तो असेंबली के लिए जो भी मार्क्स रखा हुआ है वो आपको मार्क्स नहीं मिलेगा, बट यू विल गेट द मार्क्स फॉर द कन्वर्जन ऑफ 2D व्यू इनटू 3D व्यू. समझ में आ रहा? तो और इसमें भी वेटेज रखा, कंस्ट्रक्ट करो, किसी ने दो ही पार्ट बनाया और दो ही पार्ट का सिर्फ असेंबली किया. सो अगेन डिपेंड्स, अगर 15 मार्क्स का क्वेश्चन है तो इसके लिए मैं मोस्ट प्रोबेबली ये 3 और 5 3 3 3 डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, बट एज दिस टू आर इम्पोर्टेंट पार्ट्स तो यहाँ पे 4 4 का वेटेज रहेगा, 4 4 एंड रिमेनिंग मार्क्स 7 मार्क्स विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड इन दिस. सो इसके ऊपर आपको 8 मार्क्स मिल सकते हैं. क्लियर है? एनीथिंग एल्स? रुको मुझे अटेंडेंस लेने दो पहले. Okay, now you can leave.